सभी कोमलता के साथ अपनी आंखें खोलें। आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे लेक्चर में वैल्यू बेस्ड डिसीजन मेकिंग पे। एंड वी वेलकम, इट इज़ एन ऑनर एंड प्लेजर टू हैव श्री पंकज मुंजाल सर, लाइफ कोच एंड फॉर्मर डायरेक्टर ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट आरवी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी उत्तर प्रदेश फॉर टुडेज लेक्चर सेशन। वी वेलकम यू सर एंड थैंक यू सो मच फॉर ग्रेशियसली एक्सेप्टिंग आवर इनवाइट। I also welcome Mohammad Tayyab Alam sir, Communication and Documentation Officer, Moraji Desai National Institute of Yoga. We are very grateful to you sir for your valuable inputs and always being with us. Thank you sir. I welcome the teaching staff for being a part of this endeavor and the students. So to express the gratitude and to welcome our expert of the day, I would like to request the expert of the day to please come on stage and Mohammad Tayyab Alam sir to please felicitate sir with a pot of plant. As per the tradition of the institute, we will now begin the session with prayers. So I will now request all of you to please close your eyes and gently close your eyes and join your hands. Asto ma sadgamaya tam so ma jyotirgamaya mrityurma amritam gamaya om shanti shanti shanti. To now formally begin with the program, I now would like to request Mohammad Tayyab Alam sir to present the welcome address to mark the beginning of the session. Please, sir. Thank you. Thank you, Dr. Suman. Good evening, everyone. Today we have with us respected Sri Pankaj Munjal sir, is a life coach and a former director of training and development in the RV Institute of Technology, Uttar Pradesh. On behalf of Morarji Desai Institute of Yoga and my own behalf, it's my privilege to welcome you, sir. I also extend my director sir is not here, might be he's joining through online mode. But I'm also extend my warm welcome to our director, versatile director, Sri Vikram Singh sir. I also welcome all the faculty members, students of our institute, and as well as the social media friends who are joining, both from India and abroad, for today's Friday lecture. Apart from this, I have also given the responsibility to say something about our today's esteemed guest. our today's esteemed guest, respected Sri Pankaj Munjal sir, is a life coach and a former director of training and development in the RV Institute of Technology, Uttar Pradesh,
who will deliver lecture on value-based decision-making. I think it's a quite interesting one. The lecture will be quite interesting one. Hope we'll all enjoy the lecture, today's lecture. Search journey encompasses a diverse background in engineering, education, and life skills. With a decade of corporate engineering experience followed by 14 years as a dedicated educator, he embarked transformative workshops on universal human value education. In 2015, as the director of training and development at RV Institute of Technology, sir extended his impact to 50 adopted school children. Now a full-time facilitator and coach, sir conducted captivating workshops on various topics, garnering overwhelming response over 525 sessions conducted offline and online. Based in Vaisali, Ghaziabad, he is highly sought after with his refined and innovative approach, leaving a lasting impact on individual seeking personal and professional growth. With these few words, now I would like to invite our today's esteemed experts, respected Sri Pankaj Munjal sir, to elaborate on today's topic, value-based decision making. Sir. Hello. Can we get the lights off? ये दोनों भी आगे वाले राइट. थैंक यू सर. थैंक यू तैयब जी, विक्रम जी, सुमन जी, हु हैव बीन इन टच विद मी जस्ट टू ब्रिंग मी हियर. एंड इट्स एक्चुअली एंटायरली माय प्लेजर राइट दैट आई एम विद यू. सो व्हाट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इज इट इज वेरी क्रिटिकल एलिमेंट ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, यू नो, डिसीजन मेकिंग. So before we begin, let me ask your expectations. आप क्या चाहते हैं इस वर्कशॉप में अगले एक से डेढ़ घंटे जितना भी टाइम है हमारे पास, कितना टाइम है अभी? 10 seconds. तो आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है अगले डेढ़ घंटे में, 90 मिनट्स में, बताइए. फील फ्री, बोर ना हो सबसे पहले तो, सो बी फ्रैंक, है ना. नींद ना आए, बोर ना हो, और इसके अलावा यूजफुल हो सके. किसके लिए यूजफुल हो सके? लाइफ के लिए. नाइस. इट शुड बी इम्प्लीमेंटेबल, है ना. इट शुड नॉट बी समथिंग सर्मनाइजेशन, प्रवचन. नोबडी वांट्स टू हियर दैट. देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स नो फ्लोटिंग इन ऑन एयर. तो कम से कम जिंदगी में उपयोगी हो सके कोई सूचना. दैट इज द थिंग विच एवरीवन डिजायर्स. तो दो बातें यहाँ पे हुई थी. जैसे अभी शुरू में हम अभी बात हुई थी कि क्लोज योर आईज, नो विचार, है ना. ऐसी कोई बात हो रही थी ना, क्योंकि विचार ना हो, विचार शून्यता. क्या वास्तव में पॉसिबल है विचार शून्यता? जब आपने आईज क्लोज की थी, सो ऑब्वियसली देयर मस्ट बी समथिंग, है ना. विचार तो चलते हैं, विचार को आप रोक नहीं सकते. विचार एक ऐसी चीज, ऐसा रिसोर्स है जो हमारे पास कुछ समय के लिए मिला है या हमेशा के लिए है हमारे पास. 24 में से कितने घंटे? 24/7. इवन इफ यू आर स्लीपिंग, इट इज ऑन. दैट इज व्हाई यू ड्रीम, राइट. बट इट मींस इट इज अ रिसोर्स विच इफ नॉट यूज जुडिशियसली, इट मे क्रिएट हैवक एक्चुअली. पर अगर इसका सही सदुपयोग हो जाए तो स्वर्ग है, गलत उपयोग हो तो नरक है. और वो नरक बाहर नहीं है, अंदर है. जो बाहर आप अच्छा देख रहे हैं वो उसी का रिफ्लेक्शन है जो अंदर है. इफ इट इज हेवन और अदरवाइज, यू नो, फर्स्ट ऑफ ऑल द स्टोरी बिगिंस ओवर हियर. इट गेट्स ट्रांसलेटेड एक्चुअली. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू फर्स्ट ऑफ ऑल बी अवेयर ऑफ द थॉट्स दैट इट इज देयर एवरी टाइम, राइट.
थॉट्स के साथ एक चीज और होती है, फीलिंग्स, दे बोथ मूव पैरेलली, साथ साथ चलते हैं, दे कैन नॉट बी सेपरेटेड, है ना। सो इसका मतलब सबसे बड़ा रिसोर्स हमारे पास क्या है आज की डेट में, ह्यूमन के पास। हमारे पास रिसोर्सेज हो सकते हैं, हमारी कार, हमारा पैसा, बॉडी, इवन इट्स ऑल्सो रिसोर्स, पर ये सब बेकार है अगर थॉट बेकार है। हाँ जी, सो व्हाट डू वी डू? अच्छा, ओके ओके, आई शुड स्टैंड ओवर हियर? ओ परफेक्ट, ठीक है। एक्चुअली मैं आई वॉन्ट टू रिमेन ऑन ग्राउंड ओनली, ठीक है, राइट राइट, ओके फाइन। तो इसका मतलब ये हुआ कि थॉट्स एक एनिमल के पास भी है, पर जो उसकी थॉट, इसको इमेजिनेशन बोलेंगे, उसकी जो बैंडविड्थ है वो बहुत ही नैरो है। ह्यूमन की थॉट की जो बैंडविड्थ है वो बहुत वाइड है। दैट इज वाई वी कुड प्रॉस्परस, वी कुड इनोवेट, है ना। आज हम चांद पे जा रहे हैं, आज हम ऐसा कुछ कर रहे हैं जो कभी नहीं हुआ। कभी आपने सुना किसी जानवर ने कितनी तरक्की कर ली हो, है ना? उनका केवल शरीर को बचाने के लिए कल्पनाशीलता है कि शरीर बचा रहे, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। बट ह्यूमन कैन डू समथिंग विच इज बियॉन्ड नो इमेजिनेशन, बट दे कैन डू इट, एंड एवरी ह्यूमन हैज गॉट दैट पावर, दैट ब्लेसिंग आई विल से। सो इसलिए वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी ह्यूमन। ऐसा नहीं कि वो कुछ एक ह्यूमंस के लिए है, वो सभी के लिए है। तो आई बी यूजिंग दिस पीपीटी मोड फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि हमारे पास टाइम कंस्ट्रेंट्स हैं, और ये पूरी तरीके से डिस्कशन बेस्ड टॉपिक है। आप कोई भी क्वेश्चन आपके मन में आए तो आप उसको नोट कर सकते हैं। तो मैं चाहूंगा आपके पास कॉपी पेन हो नोट करने के लिए। कुछ ऐसे ट्रांसफॉर्मेटिव पॉइंट्स आएंगे जो आपको लगता है कि बहुत जरूरी हैं, विच एक्चुअली ड्रॉज योर अटेंशन, यू जस्ट नोट इट डाउन। अदर देन दैट यू कैन नोट डाउन योर क्वेश्चंस आल्सो, सो कीप दैट क्वेश्चन विद यू। ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम इट माइट बी ऑटो रिजॉल्व्ड, एंड इट रिमेन्स अनरिजॉल्व्ड, आई एम हेयर टू हेल्प यू आउट, ठीक है जी। तो क्वेश्चन भी रहेंगे और की पॉइंट्स भी रहेंगे जो आप इस दौरान आप नोट करेंगे, जो आपके अटेंशन को ड्रॉ करेंगे, वो आप नोट कर लीजिए। सो की फीचर्स ऑफ दिस पूरी की पूरी वर्कशॉप का, ये कोई लेक्चर नहीं है, ये एक डिस्कशन है। लेक्चर होता है एक डायरेक्शन में, डिस्कशन होती है, वर्कशॉप होती है, इट शुड बी नो डिस्कशन, आई मीन टू वे कम्युनिकेशन। की फीचर क्या है इस वर्कशॉप के, ये पूरी की तरह प्रपोजल बेस्ड है। मैं कुछ प्रस्ताव रखूंगा, आप जांचिए इस प्रस्ताव को कि वो आपके लिए सही है कि नहीं है। जहां हमें पहुंचना है, कहां पहुंचना है, डिसीजन मेकिंग पे पहुंचना है, राइट डिसीजन, ऑब्वियसली वी आर टॉकिंग अबाउट राइट डिसीजन मेकिंग। तो आपके क्वेश्चन वेलकम, दे विल रिमेन वेलकम ऑल द टाइम, क्योंकि मैंने कहा कि डिसीजन मेकिंग शुड बी राइट। अब आप कह सकते हैं, क्वेश्चन देखिए क्या आ सकता है, कि एक का डिसीजन, मेरा एक डिसीजन हो सकता है दूसरे के लिए गलत हो, देन हाउ डू वी डिफरेंशिएट व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग। So that's a pertinent question. So note it down. इस तरह के क्वेश्चन आपके मन में आने चाहिए। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, तो इसको भी ये ऑटो मोड में रिजोल्व हो जाएगा। इसका मतलब जो एक्चुअली वो डिसीजन जो सबके लिए सही है, वो ही सही है। आंसर में आपको अभी क्लियर हो जाएगा। जो 800 करोड़ लोगों के लिए डिसीजन है जो सही है, सबके लिए, सबका सर्वशुभ हो रहा है, वो डिसीजन सही है। बाकी डिसीजन में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, पर इसको हम जस्टिफाई करेंगे इस बात को। ये पूरी तरीके से सेल्फ एक्सप्लोरेटरी है, इट इज बेस्ड ऑन सेल्फ एक्सप्लोरेशन, इट विल हेल्प यू गो विद इन। सो इट्स ए जर्नी अंदर आपको जाने के लिए, एक घंटे के लिए आपको एक मदद करेगी। तो मैं ही चाहूंगा कि आप पूरी तरीके से अवेक रहें, अपने को डिस्कनेक्ट कर लें एक्सटर्नल वर्ल्ड से कुछ समय के लिए, क्योंकि एक पावर हमें मिली है, थिंकिंग पावर, एंड इट शुड बी जुडिशियसली यूज्ड सो दैट वी कैन हार्नेस अवर पोटेंशियल which is actually lying untapped. तो maximize करें उस potential को। तो पहले तो पता लगे क्या potential है, कैसे maximize करना है, direction क्या होनी चाहिए। और दूसरी बात कि आपको मेरी बात से किसी बात से सहमत होने की जरूरत नहीं है। आपके सामने proposal आएगा, आप जांचिए इस बात को, if it is true,
If it is right for you, keep it with you. Otherwise, if you get some idea, if you get some proposal which is not good for you, just throw it. Just discard it. Very simple. तो आपको किसी से सहमत होने की जरूरत नहीं, कोशिश कीजिएगा मेरे से असहमत होने की, ठीक है जी। और थोड़ा सा मुझे लगा नेट इश्यू रहेगा तो इसलिए कुछ पोल्स एंड सर्वेस यहाँ फ्लोट नहीं कर पाऊंगा मैं। सो लेट बिगिन विद दिस। यू नीड टू थिंक व्हाट डज दिस पिक्चर कन्वे, हाउ डू इंटरप्रेट दिस इमेज। जस्ट थिंक फॉर अ व्हाइल, मे बी 10 seconds, यू कैन टॉक टू योर, ओके, यू थिंक ऑन योर ओन। Let's not discuss right now because time constraints हैं थोड़े से। सोचिए कि ये इमेज क्या है, ये कुछ कहना चाह रही है इमेज, और मैं क्लू आपको दे देता हूं, हो सकता है ये आप ही की इमेज हो। इट माइट बी रिलेटेड टू यू। हाँ जी बताएं थोड़ा, अब इफ यू कुड स्पीक अलाउड सो दैट एवरीबडी कैन हियर यू नो। अब बैठ जाइए आराम से, बी कंफर्टेबल, क्लासरूम नहीं है ये, आराम से एक डिस्कशन सेंटर है। ठीक है, गुड गुड इनफ। और इसको सिंपलीफाई करें थोड़ा। क्या वास्तव में हम दुखी हैं? That's a point. हो सकता है हम, मैं सुखी हूं या दुखी हूं इस बात की भी अभी कुछ श्योरिटी नहीं हो पा रही है। That's a point. In fact. तो यहां पे जो हम बात करेंगे ना, हम अपनी बात करेंगे दूसरे की बात नहीं करेंगे। पर ये बात बिल्कुल ठीक बोली है कि हमें यही नहीं पता हम सुखी हैं या दुखी हैं। हो सकता है हमें सुख का भास हो और वो सुख हो भी ना, ऐसा भी हो सकता है। That could be a probability, you know? हाँ जी बताएं लास्ट। ओके नाइस। वेरी नाइस। ओके जी अच्छा, तो क्या हम डायरेक्ट अपने आप को देख के बात नहीं कर सकते शीशे में? कुछ डर लगता है? इसका मतलब हम खुद ही से डरते हैं, यही मतलब हुआ। वी आर स्केर्ड फॉर आवर ओन सेल्फ, नॉट फॉर ऑल, सम, इफ नॉट ऑल देन सम, एंड देन फॉर सम इट इज नॉट ऑलवेज, सम ऑफ द टाइम्स, है ना? हो सकता है। ओके राइट, एनीवन एल्स? यस अच्छा, वेरी नाइस वेरी नाइस। हाँ जी सर, राइट सर जी। दो व्यक्ति हैं? अच्छा अच्छा, कि वाई आर यू रनिंग अवे फ्रॉम योरसेल्फ? ओके फाइन जी। अच्छा हाँ, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। वेरी नाइस
So let us cut it short because, you know, that's pretty nice to know your thoughts. So, bahar se to hum pretend karna seekh gaye hain actually. We have mastered the art of faking. But andar kuch gadbad hai, dwand hai. Hai na, bhuchal aate hain beech-beech mein. To unko sambhal nahi paate hum kai baar. And that's why our conduct becomes indefinite. And that is why the conduct of others also become indefinite, unpredictable. That's what we are scared of. That's why we are scared of each other sometimes. जिसके साथ हम रहते हैं कभी कभी उसके व्यवहार में जो indefiniteness आती है अनिश्चितता आती है उससे हमें डर लगता है. We are feared of each other. So that's pretty scary. पर इतनी भी बुरी स्थिति नहीं है पर क्योंकि कभी कभी होती है पर कभी कभी भी क्यों है. तो अगर हम बात ही करें कि क्या हम कभी कभी सुखी होना चाहते हैं कभी कभी अंदर इंटरनल एक हार्मनी चाहते हैं या हमेशा इंटरनल हार्मनी चाहते हैं. नहीं, चाहने की बात हो रही है. अभी हालत क्या है वो तो अभी तो वो खोल देंगे तो दिक्कत हो जाएगी. अभी हमारी मूल चाहना क्या है, बेसिक एस्पिरेशन क्या है. वी वॉन्ट इंटरनल हार्मनी ऑल द टाइम और वी वॉन्ट इंटरनल हार्मनी समटाइम्स, इसमें तो कोई डाउट नहीं है. या कभी कभी मन करता है कि अंदर मैं दुखी हो जाऊं, परेशान रहूं, ऐसा चाहने में तो किसी के नहीं आएगा, है ना. हो जाती है वो तो अलग बात है. इट मीन्स समथिंग इज देयर इज समथिंग बियॉन्ड माय कंट्रोल बिकॉज आई वांट टू बी इंटरनल हार्मनी ऑल द टाइम बट समटाइम्स समथिंग हैपेंस विच डिस्टर्ब्स द हार्मनी. सो अब वो चाहे वो 24 में से 2 घंटे हो या 10 घंटे हो, अगर 10 घंटे है तो हम कोशिश करेंगे कि वो 10 की जगह 8 रह जाए, 8 की जगह फिर 6 रह जाए, फिर 4 रह जाए, फिर ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम हो सकता है अगले 10 साल में हम उसको 1 घंटे तक सीमित कर दें, है ना. तो ये तो हमारी चाहना हमेशा रहती है. वी वॉन्ट टू मैक्सिमाइज द इंटरनल हार्मनी एक्चुअली और द हैप्पीनेस क्वोशेंट इन सिंपल वर्ड्स, राइट. तो मैं एक प्रपोजल की फॉर्म में रख रहा हूँ, है ना. आप जांच इस बात को सही है कि नहीं, फिर क्योंकि प्रपोजल बेस्ड सारा प्रोग्राम है सेल्फ एक्सप्लोरेटरी एंड ज्वाइंट. फर्स्ट ऑफ ऑल सेल्फ एक्सप्लोरेशन, इट विल बी फॉलोड बाय ज्वाइंट एक्सप्लोरेशन, राइट. सो मेरा प्रपोजल, आई एम नॉट व्हाट आई वांटेड टू बी, मैं वो नहीं हूं जो मैं होना चाहता था, है ना. राइट फ्रॉम द वेरी वेरी बिगिनिंग, बचपन से हम चाहते थे हम आराम में रहें, शांत रहें, है ना, प्रोग्रेस करें, सक्सेसफुल हो जाएं, और शायद सक्सेसफुल कई हद तक कभी काफी हद तक हो भी गए हैं. पर जो अंदर की जो हार्मनी है वहां पे सक्सेस हमें नहीं मिल पा रही है. द वे वी वॉन्ट, हम क्या चाहते हैं मैक्सिमम, है ना, पर डिस्टर्बेंस रहती है कभी कभी, राइट. सो चेक योर एक्सेप्टेंसेज व्हाट यू वॉन्ट. अब आप अपने अपने चेक करेंगे, मैं आपको प्रपोजल दूंगा, आप चेक करेंगे, ठीक है. पहली प्रपोजल, कैसे जीवन चाहते हैं. यू वॉन्ट टू लिव विद फियर्स और लिव विदाउट फियर्स. नाउ अब इसको फियर किसको कह रहे हैं हम. अब मैं उसको फियर नहीं कह रहा हूं कि रास्ते में एक बुल आ रहा है और आपने उसकी सींग पकड़ लिए. आई एम नॉट रेफरिंग टू दैट्स फुलिशनेस, है ना. कि जी मैं तो बहुत साहसी हूं, देखो मैंने सांड की सींग पकड़ ली है, ठीक है. तो फियर क्लियर हो गया, नहीं क्लियर हुआ. फियर क्या है फिर बताइए. फियर ऑफ व्हाट. ओके ओके. So we might not be successful. We might not achieve or reach where we want to get at. Okay? किस चीज से रिकवर करना है. इसका मतलब यू वॉन्ट somebody फ्रॉम आउटसाइड टू पुश यू. यू नीड मोटिवेशन ऑल द टाइम. What if I give you a proposal, if there is an internal inspiration all the time, why do you need motivation then? Because every time we become accustomed to something, ki mujhe dhakka do, tabhi main aage badhunga. Agar main andar se inspired hoon, to aapko dhakka dene ki zarurat hi nahi hai. Kyunki agar mere progressive hone mein ya kuch achieve karne mein, agar main kisi pe dependent hoon, aur bahar se dhakka nahi mila, to main to creep karta rahunga. I'll feel ki bhaiya kuch dhakka, main to,
मेरी इंटरनल आर्मी डिस्टर्ब हो गई. सो दैट्स अ प्रपोजल, यू मे डिसएग्री. ट्राई रादर, कोशिश कीजिएगा असहमत होने की इस बात से कि मोटिवेशन चाहिए या इंस्पिरेशन चाहिए. मोटिवेशन का मतलब बाहर से, इंस्पिरेशन का मतलब है अंदर में मोटिवेशन, इंटरनल मोटिवेशन. भाई छोटा सा एग्जांपल देते हैं, आप एग को बाहर से तोड़ते हैं, द लाइफ एंड्स. एग अंदर से टूटता है, लाइफ स्टार्ट्स, है ना. तो मैं तो एक प्रपोजल दे रहा हूं कि ये भी एक प्रपोजल है. आप चेक कर लीजिए कि आपको बाहर से चाहिए या अंदर से आप मोटिवेशन चाहते हैं. अब अंदर से मोटिवेशन के लिए अलग रास्ता है, बाहर से मोटिवेशन के लिए आपको हमेशा मेंटल बैगर रहना पड़ेगा. प्लीज मेरी हेल्प कर दो, मुझे मोटिवेट कर दो, मैं सैग धो रहा हूं. हाँ बोलिए बोलिए. ठीक बात, नहीं नहीं ठीक बात. तो मेरा, हमारा पॉइंट केवल क्या है कि जरूरी नहीं सक्सेसफुल होने के लिए धोखा खाना पड़े. मैं कह रहा हूं बिना धोखे खाए सक्सेसफुल हो जाओ. यू आर आस्किंग फॉर ट्रबल कि भैया मुझे धोखा दो ताकि मैं थोड़ा सा मोटिवेशन बने मेरा. दोनों प्रपोजल है, आप एक तो वो रास्ता है, एक ये भी रास्ता है. क्योंकि क्योंकि धोखा खाया हुआ आदमी अपने आप को डिस्ट्रॉय भी कर सकता है. हाँ तो अब भाई 10 में से जो, तो इसलिए अब क्या होता है ना, जो मीडिया में चल रहा है हम उसी से इंस्पायर हो जाते हैं, मोटिवेट हो जाते हैं. बहुत सारा ऐसा है जो है मीडिया में चल ही नहीं रहा, तो हमें पता ही नहीं लग पाता कि एक और प्रपोजल भी है. तो या तो आप फिर ऐसी बीवी ढूंढिए जो आपको धक्का मार के बाहर निकाले. सिंपल. अब ऐसी बीवी नहीं मिली तो क्या करोगे. तो अभी इसको चेक कर लेते हैं, वेरी सिंपल, चेक कर लेते हैं कि होना जरूरी है कि नहीं है. ओपन डिस्कशन है ना. तो अभी समझते हैं इस बात को, ठीक है. मैं तो ये कह रहा हूं, दो बातें मैं 10 शब्द यूज करूंगा बार बार. एक होता है एज्यूमिंग, एक होता है नोइंग. एक होता है जानना, एक होता है मानना. हो सकता है हमने कुछ चीजों को मान रखा हो बिना जाने, और वो मानना हमारी पूरी जिंदगी को कंट्रोल कर रहा है. और मानना चेंज होता रहता है ना. जानना कभी चेंज नहीं होता. जानना का मतलब एब्सोल्यूट रियलिटी, वास्तविकता, जो इस एग्जिस्टेंस में कुछ वास्तविक चीजें हैं जो कभी नहीं बदलेंगी. जो मानना का मतलब, जानना का मतलब जो सभी के लिए एक जैसा है ना. लेट अस सपोज, एक एग्जांपल के तौर पे, सन राइजेस इन द ईस्ट, है ना. इज इट ए ट्रू स्टेटमेंट? नो इट इज नॉट. सन कभी राइज होता ही नहीं है, सन एक स्टेशनरी स्टार है. अब आपने मान लिया, अब पूरी पूरी मेरी थॉट उसी के इर्द गिर्द घूम रही है ना. सन एक स्टार है, स्टेशनरी स्टार है. अब ये जानना कोई समझ लेगा तो अब ये जानना सबके लिए एक जैसी है, क्योंकि इज एब्सोल्यूट ट्रूथ, है ना. अब इसके बेसिस पे अगर हम कोई साइंटिफिक रिसर्च करेंगे वो सक्सेसफुल हो जाएगी. तो जानना के आधार पे जब हम बात करेंगे, कुछ थॉट प्रोसेस को अपना ट्रिगर करेंगे, इट विल बी सक्सेसफुल. अदरवाइज वहां पे हम भटकते रह जाएंगे, तभी तो हमारी एनर्जी वेस्ट होती है. तो इसलिए जो जर्नी है एजुकेशन की, वो मानना से जानना की जर्नी है. किसी भी वर्कशॉप का एक्चुअली उद्देश्य क्या होना चाहिए, आशय क्या होना चाहिए, मानना से जानना की यात्रा. तो कुछ बातों को हमने मान रखा है, वो अभी चेक करेंगे क्या क्या मान रखा है. तो हम मूव करेंगे जानना की तरफ. और पीछे हो जाऊं जी, ठीक है. और पीछे कैमरा नहीं हो सकता नीचे, कोई बात नेवर माइंड. हाँ तो इसका मतलब देखिए, भय मुक्तता है क्या. भय मुक्तता वो जो सस्टेनेबल हो. इनकी जो भय मुक्तता थी वो सस्टेनेबल नहीं थी, ये कभी भी टूट सकती थी, तो टूट गई. तो यहाँ पे भय मुक्तता क्या है, किसी और चीज को इंगित किया जा रहा है, वही हम बात करने वाले हैं बहुत जल्दी. जी जी जी,
सही बात है। तो हाँ, तो अभी क्या है कि हमें अगर पुलिस वाला खड़ा है तो हम उसको फॉलो कर रहे हैं, पुलिस वाला नहीं खड़ा तो हम उसको तोड़ रहे हैं, ब्रेक कर रहे हैं। मैं ही कहता हूं कि कोई रेड लाइट ना हो और आदमी सेल्फ डिसिप्लिन मोड में आ जाए, इसकी बात कर रहा हूं मैं। धीरे धीरे हम तो इसकी कितने सीसीटीवी लगाएंगे पूरे शहर में। अगर आदमी अगर ज्ञान के माध्यम से स्वनियंत्रित हो जाए तो किसी सीसीटीवी की जरूरत नहीं है। तो ये जो पूरा प्रोग्राम है वो एनईपी के एक छोटा सा अंश है उसका, न्यू एजुकेशन पॉलिसी का, क्योंकि मैं सीबीएसई की तरफ से प्रोग्राम करता हूँ जिसमें एनईपी और वैल्यू एजुकेशन एक बहुत ही कोर टॉपिक है कि लेट अस बी सेल्फ डिसिप्लिन, लेट अस बी अवेयर, लेट अस बी टोटली अवेयर, लेट अस नो समथिंग विच हैज नेवर बीन नोन सो फार। और अभी जो हमने जाना है वो जाना नहीं है, वो केवल माना हुआ है, इसलिए वो बार बार बदलता रहता है। मानना बदलता रहेगा बार बार। इसकी एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है? तो मेरा प्रपोजल क्या है, तो अब किस तरह के फियर्स हैं हमारी लाइफ में, उनकी थोड़ी सी चर्चा करते हैं। सबसे पहला फियर, फियर ऑफ लूजिंग रिस्पेक्ट, कि मेरा अपमान ना हो जाए, है ना, लोग क्या कहेंगे। अब उसके बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, और रिस्पेक्ट खो ना जाए, या फियर ऑफ नॉन एक्सेप्टेंस, नॉन रिकॉग्नाइजेशन, नॉन एक्नॉलेजमेंट, है ना, कि मुझे पहचानते। और ये जो फियर है ना, ये एक बच्चे में भी रहता है राइट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, इसे कहेंगे मान भय। और इसी मान भय के लिए हम बहुत सारा कार्यक्रम करते हैं, इवन आपकी खरीदारी भी उसी का एक रूप है कि अब मैं ये पोजीशन हासिल कर ली है और अगर मेरे पास ये गाड़ी नहीं हुई लंबी तो मेरा अपमान हो जाएगा, है ना। तो हमने वस्तुओं को सम्मान से जोड़ा हुआ है। तो अब आप चेक कर लीजिए, वेरीफाई कर लीजिए कि आपने गाड़ी ली, आपने आईफोन लिया, कई बार तो हम इसलिए लेते हैं, और आईफोन नहीं भी होता तो कम से कम आईफोन का कवर लगा लेते हैं कि लोग मुझे सम्मान की दृष्टि से देखें। इसलिए ब्रांड्स थ्राइव करती हैं, एलन सॉली लिखा होना चाहिए, है ना। तो इसलिए हम बहुत सारा कार्यक्रम करते हैं उसके लिए। एक आदमी लंबी गाड़ी के साथ नंबर भी वो 10 लाख रुपए का नंबर ले सकता है 001, कि लोग उसको सम्मान की दृष्टि से देखें, और उस पर फिर नेम प्लेट भी लगा रहेगा कि एमपी के भतीजे की गाड़ी, कुछ भी कर सकता है, है ना। तो हम सम्मान के लिए, क्योंकि फियर ऑफ लूजिंग, सम्मान आदमी की मूल चाहना है एक्चुअली, तो उसको डर रहता है कि मेरा अपमान ना हो जाए, सम्मान बना रहे, है ना। तो इसलिए फियर ऑफ लूजिंग रिस्पेक्ट, दैट्स ए वेरी प्रोमिनेंट। मैं बार बार तो हम चाहते हैं फियर ऑफ, अब हम क्या चाहते हैं, आपने बताया वी वॉन्ट टू लिव विदाउट फियर्स, पर अभी देखें हमारे पास सबके कौन कौन से फियर्स हैं। फियर ऑफ रिस्पेक्ट एंड देन फियर ऑफ फेलियर्स। हम फेल होने से डरते क्यों हैं, वो एक्चुअली पहले से कनेक्टेड है, आप देखें, क्योंकि फेल होने को हमने स्टिग्मेटाइज कर रखा है कि अगर मैं फेल हो गया तो लोग क्या कहेंगे, है ना। तो इसका कनेक्शन पहले वाले से है, देखिए आप चेक कीजिए। अगर हम ग्लोरीफाई कर दें कि फेल होना एक अच्छी बात है तो कोई आदमी फेल होने से डरेगा ही नहीं, क्योंकि उसका अपमान नहीं हो रहा, तो अच्छा फेल हो गए, अरे वाह देखो कितना होनहार बच्चा है। तो पूरा का पूरा सिस्टम देखिए, उससे क्या आप कहोगे इसका मतलब फेल हो जाए, फेल होने के बाद, अभी मैं डर की बात कर रहा हूं, क्योंकि डर की वजह से हो सकता है बहुत सारे कार्यक्रम स्टार्ट भी नहीं करते हैं। वी माइट थिंक बट वी मे नॉट इवन स्टार्ट, और अगर हम करते भी हैं तो डर डर के, पता नहीं फेल ना हो जाऊं। अब आप सोचे कोई डर के कोई काम करेगा तो उसके चांसेस ऑफ सक्सेस कितने रह जाएंगे, है ना। तीसरा फेरियो, आप और बताएं और क्या हो सकता है। थर्ड फियर ऑफ लाइफ, जान भय, किसकी जान, मेरी, नियर एंड डियर वंस की, किसी की भी हो सकती है, है ना। और क्या हो सकता है, फियर ऑफ मनी, फियर ऑफ मनी, पैसे खोने का डर, ये भी बहुत प्रोमिनेंट है जिनके पास है, है ना। फिर क्या हो सकता है, फियर ऑफ रिलेशनशिप, कि रिलेशनशिप टूट ना जाए, ये आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकता है, डिपेंड करता है एज ग्रुप पर। अब देखिए कितने प्रोमिनेंट फियर्स हैं कि संबंध ना टूट जाए। और क्या हो सकता है, फियर ऑफ सक्सेस,
तो ये सब आपस में जुड़े हुए हैं, आप देख रहे हैं, क्योंकि फियर ऑफ सक्सेस बेसिकली किसके साथ है, फियर ऑफ फेलियर्स के साथ कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, ये आपस में इंटरकनेक्टेड है सभी। अब इससे फर्क क्या पड़ेगा हमारे जीवन पर? फियर ऑफ अगर रिस्पेक्ट है कि मेरा कहीं अपमान ना हो जाए तो मेरी सेल्फ एस्टीम डाउन रहेगी। क्यों, कैसे? फियर ऑफ रिस्पेक्ट है कि लोग मेरा, इसका मतलब मैं अपने सम्मान के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट हूं। थिंक अबाउट इट, आई नीड वैलिडेशन ऑल द टाइम कि आप प्लीज, मैं आया हूं तो प्लीज मुझे थोड़ा सा अलग से चेयर दे दो बैठने के लिए, है ना। और हम करते भी हैं कई बार अलग से अपने को डिस्टिंग्विश करने के लिए, बहुत तामझाम करते हैं अपने को विशेष दिखाने के लिए, क्योंकि हम, मुझे सम्मान मिलना चाहिए। इसका मतलब मैंने ही मान रखा है कि सम्मान दूसरे से मिलेगा। इसका मतलब बिना, अगर मुझे कोई सम्मान नहीं करेगा तो मैं अंदर, मेरी इंटरनल हार्मनी इज नॉट पॉसिबल। दिस व्हाट आई हैव अज्यूम्ड, थिंक अबाउट इट। किसी ने चाय नहीं पूछी तो परेशान हो गए। कुछ लोग तो है ही मशहूर, मतलब कि जीजा फूफा को तो चाहिए ही चाहिए, इसलिए उनको स्पेशल अटेंशन दी जाती है, क्योंकि जीजा फूफा ने मान ही रखा है कि अगर हम अपने ससुराल में जाएंगे तो हमें सम्मान मिलना ही है, बनता है, हमारा हक है। उनका ज्यादा हो सकता है जी। हाँ, अब इसको ही समझना पड़ेगा कि सम्मान है क्या, ये इंपॉर्टेंट है। हमने सम्मान पहले, मैंने देखी क्या बात बोली है कि ये पता, ये समझना बहुत जरूरी है कि अगर मैं अपने सम्मान के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट हूं, इट्स ए मेंटल बैगिंग एक्चुअली। भाई मैं ऐसा कुछ कार्य करूं, ऐसा व्यवहार करूं कि लोग ऑटोमेटिकली मुझे सम्मान की दृष्टि से देखें, एक ये है। मैं काम ना करूं, कुछ ना करूं, पर मैं लोगों को डरा के रखूं ताकि लोग मेरा सम्मान करें, ये दूसरा रास्ता है। तो अगर पहला, अगर मेरे पास नहीं होगा तरीका, अगर मैं वर्सेटाइल नहीं हूंगा, अगर मेरी यूटिलिटी नहीं होगी दूसरों की लाइफ में, तो आई विल बी डिपेंडेंट ऑन, ऑब्वियसली आई हैव टू मेक पीपल फियर ऑफ मी, है ना। तो हम फिर दूसरा रास्ता अपनाएंगे। अगर मेरे पास कैपेबिलिटीज नहीं है दूसरों की जिंदगी में सुंदरता लाने की, दूसरे की जिंदगी को सुंदर बनाने की, तो फिर मैं क्या करूंगा, आई विल मेक पीपल्स लाइफ फियरफुल, दे विल बी स्केयर्ड ऑफ मी। सो दैट्स, वही बचता है फिर रास्ता। तो मैं पहले रास्ते को भी तो चूज कर सकता हूं। तो मैं तो ये कह रहा हूं कि अगर मैं खुद ही सम्मानित व्यक्ति हो जाऊं, का मतलब मैं अपने सम्मान के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट ना रहूं और मैं खुद का सम्मान करने लगूं, है ना। क्योंकि सम्मान एक ऐसी चीज है जो डर से नहीं हासिल की जा सकती। अगर सम्मान, बेसिकली आप नमस्ते करते हैं, ये क्या है, सम्मान नमस्ते है? सम्मान नमस्ते नहीं है, सम्मान, नमस्ते करना सम्मान का एक्सप्रेशन है। क्या ये गारंटी है कि अगर कोई आपको नमस्ते कर रहा है तो सम्मान कर रहा है? अंदर उसके क्या चल रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। अंदर तो ये चल रहा है कि आदमी कब जाएगा मेरी जिंदगी से, नमस्ते, दैट्स इंपॉर्टेंट। सो नमस्ते इज जस्ट एन एक्सप्रेशन ऑफ सम्मान। सो वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज एक्चुअली रिस्पेक्ट। हमें रिस्पेक्ट ही नहीं पता क्या है, तो इसलिए हमने कुछ चीजों को मान रखा है। यही बात हो रही थी ना, इसलिए जानना बहुत जरूरी है कि सम्मान क्या है, विश्वास क्या है, स्नेह क्या है, प्रेम क्या है, है ना। प्रेम को हमने इन्फैचुएशन को प्रेम मान लिया। तो बहुत सारी मिथ्स हैं जिसको हम कैरी करके ले जा रहे हैं, पूरा डंपिंग ग्राउंड बना रखा है, इसलिए हमारे डिसीजन गलत होते रहते हैं। सो अब इसकी वजह से क्या होगा, इन पांचों, दे वुड बी मोर टू इट इन फैक्ट, नो। सो पुअर सेल्फ एस्टीम, अब मेरी सेल्फ एस्टीम पुअर रहेगी। आई बी ऑलवेज यू नो वेरी ऑफ इफ आई एम गेटिंग रिस्पेक्ट फ्रॉम अदर्स, आई बी कॉन्शियस ऑल द टाइम, है ना। इरिटेशन होगी इन सब बातों से, लैक ऑफ कॉन्सेंट्रेशन होगी, फिर क्या हो सकता है, टिमिडनेस भी हो सकती है। अगर मैं फियर ऑफ मेरी लाइफ है तो मैं डरपोक किस्म का इंसान होऊंगा, है ना, हमेशा डरता रहूंगा। फिर फियर ऑफ मनी है तो मैं क्या होऊंगा, क्लोज फिस्टेड, कंजूस, माइजरली, राइट। देन फियर ऑफ रिलेशनशिप है, अगर रिलेशनशिप में फियर है, रिलेशनशिप में हार्मनी नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, अपनी इन्हीं हरकतों की वजह से इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करूंगा, है ना। अब जैसे सम्मान को ही लें, अगर मैं दूसरों से सम्मान की अपेक्षा करता हूं ऑल द टाइम कि प्लीज मेरा सम्मान करो क्योंकि मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा हूं, है ना, मेक मी फील गुड, तो व्हाट काइंड ऑफ रिलेशनशिप वुड यू एंजॉय, देयर विल बी कॉन्फ्लिक्ट और नॉट, इट्स क्वाइट लाइकली। इसी तरीके से फियर ऑफ सक्सेस में क्या होगा, अगर नहीं हुआ सक्सेस, अब सक्सेस किसको माना हुआ, यह भी एक मान्यता है, व्हाट इज सक्सेस। तो एक्चुअली हर एक वर्ड एक अपने आप में एक वर्ड है, एक अपने आप में बहुत बड़ा संसार, वर्ड के पीछे एक संसार है बहुत बड़ा रियलिटी का,
हो सकता है वो फेक, जिसको हमने मान रखा है वो हो ही ना, उसके पीछे कुछ और फेकनेस हो, योर नॉन रियल थिंग्स हो. सो आई विल गेट इनटू सेल्फ हार्मिंग टेंडेंसीज बिकॉज ऑफ ऑल दिस. एंड सेल्फ हार्मिंग में क्या करूंगा, आई मे गेट इनटू ड्रग्स, आई मे गेट सब्सटेंस अब्यूज, स्मोकिंग, व्हाटएवर, है ना. तो इसका मतलब ये हुआ, यहां पे क्या है, भय मुक्तता में इसकी बात कर रहा हूं. नो फियर ऑफ लूजिंग रिस्पेक्ट बिकॉज आई रिस्पेक्ट माई सेल्फ, बट द सेम टाइम आई रिस्पेक्ट अदर्स. And I'll be, because I know my utilization, I know my utility, I know my significance in others' life. Automatically, people respect you, but not out of fear, out of love, out of affection. Isn't it? So, no fear of failures, no fear of life, no fear of money, no fear of relationship, no fear of success. What it would result into? High self-esteem, high self-respect. Hai na? Committed towards efforts and results. Abhi yahan pe kya tha? Commitment nahi hai. पहले में क्या था रिस्पेक्ट, जो हम बात कर रहे थे कि आई एम डेडिकेटेड टू द वेलबींग ऑफ एवरीवन आई एम एसोसिएटेड विद. अगर मैं ऑर्गेनाइजेशन में हूं तो मेरी ऑटोमेटिकली इट्स माय रिस्पांसिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ एवरीबॉडीज इंटरेस्ट दैट द होल ऑर्गेनाइजेशन थ्राइव्स. एंड देन आई टेंड टू बिकम करेजियस, आई टेंड टू बिकम नो फियर ऑफ मनी, जेनरस. अदरवाइज देखिए लोग कितने, क्या हालत है लोगों की, शर्तें लगती है कि इससे चाय पी के दिखाओ तो माने. That's a kind of, और ऐसे लोग जिनकी बड़ी अच्छी अच्छी मोटी सैलरी है उनके साथ भी प्रॉब्लम हो सकती है. सो केयरिंग, नो फियर, दे बिकम ऑटोमेटिकली केयरिंग एंड इट रिजल्ट्स इनटू इंटरपर्सनल हार्मनी एंड देन बैलेंस्ड माइंड. अब आप बताएं, बहुत ही सिंपल तरीके, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, आप इधर जीना चाहते हैं या राइट साइड को जीना चाहते हैं? कभी कभी लेफ्ट को जीना चाहेंगे? कभी कभी. नाइस, लेट्स बी ऑनेस्ट, I would really appreciate honesty. कौन से उसमें जीना चाहेंगे आप इसमें? ओके. तो इसको मैं ये कहूंगा, फियर ऑफ, एक्चुअली वर्ड जो फियर है ना, कि फियर ऑफ मनी, मैं कह रहा हूं जितना मर्जी पैसा आ जाए वो फियर हमेशा बना रहेगा. पैसा नहीं भी है और फियर नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कह रहा हूं कि आप एक्स्ट्रा वेगन ढोक के खर्चा कर रहे हैं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं. इसलिए मैंने यहां पर बैलेंस्ड माइंड की बात की है. Judicious, no spending. पर जहां पैसा खर्चना है वहां नहीं खर्च रहे, है ना? तो उससे क्या होगा, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप खराब होती है. जब हम पैसे को, when we give more importance to money than relationship, your relationship suffers. Think about it. नहीं, जिसके पास नहीं है, अगर फियर होगा, मैं कह रहा हूं कि जिसके पास नहीं भी है तो वो उसके लिए स्ट्राइव करेगा, सीरियसली कमिटेड होगा, पर फियर मुझे अपने मुकाम तक पहुंचने नहीं देगा. एक्चुअली मैं तो कह रहा हूं जिसके पास नहीं भी है तो जेनरोसिटी तो एक ह्यूमन एलिमेंट है, सामर्थ्य के हिसाब से. मैं नहीं हूं, मेरे पास नहीं है, फिर भी मैं अपना सारा, तो दैट्स नॉट बैलेंसिंग. मैं तो ये कह रहा हूं, जितनी भी थोड़ी थोड़ी की पैसे से मदद की जाती है, अपने अपनी एनर्जी से भी मदद कर सकते हैं आप किसी की, है ना? ठीक है, लेट अस एप्रिशिएट योर ऑनेस्टी. तो अभी भी इसको ओपन रखते हैं, अभी आगे चलेंगे तो पता लगेगा कि यहाँ पे क्या निकल रहा है और यहाँ पे क्या निकल रहा है. तो यहाँ पे हम किसी कमी नहीं है किसी प्रकार, हम वी आर स्टिल कमिटेड टू अचीविंग अवर गोल्स. मैं ये कह रहा हूं कि अगर मनी चाहिए तो चाहिए, बट हाउ मच दैट इज इंपॉर्टेंट, है ना? हम अगर ये कहें कि मनी कितने, आपके पास कितनी मनी होनी चाहिए बताइए. तो अगर आप कहते हैं देयर इज नो लिमिट, तो इसका मतलब अब, now what it will lead to, you can think about it. The more, somebody may say, the more the better. भाई 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, कोई कहे नहीं जी 10 करोड़, भाई अभी ये खरीदना है, फिर ये खरीदना है, फिर एक हेलीकॉप्टर खरीदना है, फिर आईलैंड खरीदना है, पर इसके लिए आपको क्या देना पड़ेगा वो सोचना पड़ेगा. कहीं उसको हासिल करते करते आप इस मोड में ना चले जाओ और सब कुछ खो दो, अपनी रिलेशनशिप, अपनी हेल्थ. तो ये देखना पड़ेगा कि मैं एक पैसा, कहीं पता लगे मैंने एक पैसा कमा लिया पर एक रुपया खो दिया, दैट विल बी पेनी वाइज पाउंड फुलिश अप्रोच. तो हम एक बड़ी पिक्चर देख रहे हैं, है ना? यहां पे किसी को खोने की बात नहीं हो रही है, यहां पे कुछ पाने की बात हो रही है. ठीक है जी, हाँ पूछिए ना. जैसे कि वेरी नाइस, बिल्कुल सही बात है. हाँ
तो ये समझना पड़ेगा कि मैं किस तरह की जीवन चाहता हूँ। हो सकता है उन फाउंडर्स ने ये तो बता दिया कि मैंने 100 करोड़ की कंपनी खड़ी कर दी, पर शायद वो ये नहीं बता पाएंगे कि मेरे किसी बच्चे से बात नहीं होती है, मेरा बच्चा मेरे से बात नहीं करता है। तो ये भी समझना पड़ेगा। इसलिए पूरी एक्चुअली तभी क्या है, हम एक छोटी सी पिक्चर को देख के अपने एम्स बना लेते हैं। वो एक मीडिया एक स्टंट हो सकता है, अपने को अपनी कंपनी के शेयर को बढ़ाने का तरीका, कुछ भी हो सकता है। एक्चुअली जब तक क्लियर पिक्चर नहीं होगी, उनसे ये पूछिए कि आप अंदर से शांत हैं कि नहीं है। बस आपके संबंध कैसे हैं, आप पत्नी के साथ बैठ के चाय पीते हैं शाम को, माता पिता के साथ कैसे संबंध है, क्या उसकी भी कोई वैल्यू है कि नहीं है। इट माइट बी मोर देन 100 करोड़। अब यहां फियर की बात नहीं हो रही, यहां पे कह रहे हैं नर्चरिंग रिलेशनशिप। दूसरे एंड पे नर्चरिंग है, पहले एंड पे फियर है। फियर क्यों होता है? इफ समथिंग इज रॉन्ग एट माई एंड देन आई माइट हैव फियर्स। तो अभी समझते हैं, अभी पूरा नहीं हुआ, दूसरी स्लाइड में सब बातें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो आपके क्वेश्चन आप बने रहने दीजिए, ठीक है ना? क्योंकि हम एक ऐसा, देखिए हम एक ऐसा प्रपोजल दे रहे हैं जो एक एक विच इज वर्थ कंसिडरिंग। आई एम नॉट सेइंग दिस इज द ओनली प्रपोजल। तो क्योंकि मैंने उसको कोशिश की है पिछले कुछ सालों में, उस प्रपोजल को समझ के उसको एडॉप्ट करने की, उसको जीने की, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले। So far as excellence is concerned, so far as money is concerned, so far as relationship is concerned, everything has progressed. तो अभी क्या है, हम दबाव में रहते हैं हमेशा, दबाव या प्रभाव में रहते हैं कि किसी ने XYZ ने कह दिया, अंबानी ने या किसी, तो हमें लगता है कि वही रास्ता है। अरे पूरी पूरी पिक्चर क्लियर नहीं की उन्होंने, है ना? वो जो 100 करोड़ उन्होंने अचीव किया या 1000, उसमें कितने लोगों को एक्सप्लॉइट किया गया होगा, कितनी नेचर को एक्सप्लॉइट किया गया होगा, उसका डेटा कभी वो देंगे भी नहीं आपको, है ना? तो अगर नेचर एक्सप्लॉइट हुई है तो आप लोग भी एक्सप्लॉइट हो, क्योंकि आपके जो नेचुरल रिसोर्सेज का हिस्सा था वो उन्होंने अपने बैंक बैलेंस, अपने फैट बैंक बैलेंस को उसी से मोटा किया। इसलिए पूरी बात समझनी पड़ेगी। एंड एट द एंड ऑफ द डे आस्क देम, आर यू इंटरनली हैप्पी और नॉट, व्हाट अबाउट योर रिलेशनशिप, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, सो लेट्स गेट टू नो, है ना? आपकी चॉइस है, बिकॉज इट इज योर थॉट, आई कांट कंट्रोल योर थॉट। मैं तो केवल एक प्रपोजल देके आपको एक नया रास्ता, एक एनईपी जो सजेस्ट करती है उसके हिसाब से, क्योंकि वो इम्प्लीमेंटेड है ऑलरेडी, और जो ऑलरेडी जिसपे शोध किया गया है ना, और अच्छे अच्छे रिजल्ट्स मिले। तो अच्छा, अब ये जो लाइफ विदाउट फियर्स है, ये वाला मोड है, आपने कहा इस पे जाने का मन है ना? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या आती है, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या आती है, कैसे आएगा? जो हमारे पास सबसे बढ़िया रिसोर्स कौन सा है, 24/7 का थॉट, कैसी चल रही है? सारा थॉट का गेम है, देख लीजिए, सारा थॉट का गेम है। अभी भी थॉट चल रही है अंदर, थॉट होंगी तो डिसीजन मेकिंग होगा। एवरी पॉइंट ऑफ टाइम यू आर टेकिंग डिसीजन, आंट यू थिंक अबाउट इट। इवन आप बैठना है, कैसे बैठना है, इस अवस्था में बैठना है, लिखना है, सुनना है, सुनने का भी आपका डिसीजन है। द मोमेंट यू डिसाइड नॉट टू लिसन टू मी, यू टेक ए मेंटल फ्लाइट एंड गेट आउट ऑफ दिस हॉल फॉर सम टाइम, है ना? तो इट्स योर डिसीजन, बिकॉज थॉट इज ऑलरेडी देयर ऑल द टाइम 24/7। सो वॉट इज इंपॉर्टेंट इज थॉट्स। थॉट के अलावा किस एक चीज और है, एक्चुअली डिजायर है इसलिए थॉट है, डिजायर ड्राइव्स थॉट। देयर इज अनदर थिंग विच इज कॉल्ड एक्सपेक्टेशन। सो देयर आर थ्री एक्टिविटीज इन माई कॉन्शियसनेस, इन माई आई, इन माई सेल्फ, विच आर ऑलरेडी ऑल द टाइम। इच्छा, विचार, आशा, हमेशा चलता है। हमेशा आपकी कोई इच्छा बनी रहती है अंदर, और आशा बनी रहती है दूसरों से। इस समय भी आपकी आशा बनी हुई है। क्या आशा बनी हुई कि टाइम पे छोड़ दें, है ना? और हमसे जब बात करें तो ढंग से बात करें, इजंट इट? मेरे अगर प्रश्न मैंने पूछा है तो उसका ढंग से जवाब दें, है ना? स्कोल्ड ना करें। अब देखो बैक ऑफ माइंड पे हमेशा ये तीनों हमेशा चलते रहते हैं, ठीक है जी? तो इस पे मैं ज्यादा नहीं टाइम लगा रहा। एक चीज और चलती है विचारों के साथ, फीलिंग्स। अब आप देखिए आपका एक फीलिंग का लेवल है इस समय, अब बहुत गौर से देखेंगे क्योंकि बहुत ही सूक्ष्म चीज है। आपके कुछ भाव बने हुए हैं यहाँ पे, कौन से भाव है उसकी भी चर्चा करेंगे, ठीक है? देखते हैं टाइम कितना बचेगा। सो इट इज, अब हम इसको टच करने वाले हैं, ये जो थॉट है,
इसका मतलब विचार चलता है, विचार का बेस क्या है, कौन ड्राइव करता है विचारों को, और विचार क्यों इंपॉर्टेंट है, व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट टू टॉक अबाउट थॉट, एनीवन, व्हाई आर थॉट्स इंपॉर्टेंट, व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट टू गिव सिग्निफिकेंस टू थॉट्स, व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट टू कंट्रोल थॉट्स, क्योंकि कई बार आपके थॉट्स अनकंट्रोलेबल हो जाते हैं, खास तौर पे विपरीत परिस्थितियों में, और इतनी तेजी से चलने लगते हैं और इतने सारे चलने लगते हैं, बैंग करने लगते हैं एक दूसरे के अगेंस्ट, एंड दैट लीड्स टू नथिंग बट एंग्जाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस, इजंट इट? तो व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट टू कंट्रोल, बिकॉज थॉट्स आर समथिंग विच गेट ट्रांसलेटेड इनटू एक्शन, बिना थॉट के कोई एक्शन नहीं हो सकता, सोचिए, अगर आपका यहां पे जाने का मन करेगा, मानो आप जाना चाहते हो, तो पहले सोच, आप सोचेंगे कि जाऊं कि नहीं जाऊं, कोई देख तो नहीं रहा है ना, विचार चला ना, ये नहीं कि आपकी बॉडी अपने आप खड़ी हो गई और चली गई, ऐसा नहीं है, मेरे अंदर विचार चलेगा, तो थॉट्स दे गेट एक्सप्रेस्ड इनटू एक्शन, और कई बार वो थॉट सबकॉन्शियस माइंड में इतना डीप होता है कि हमें पता भी नहीं लग पाता और एक्शन हो रहा होता है, जैसे कि आपके यहां पे एक मच्छर बैठा है ना, आपने आधे सेकंड में उसका काम तमाम कर दिया, तो आपको क्या लगता है, विचार नहीं चला होगा, इतनी तेजी से विचार चला है कि आपको पता भी नहीं उसके प्रति आप अनअवेयर हैं, यही मच्छर किसी जैन धर्म के व्यक्ति के ऊपर बैठा, वो इसको मारेगा नहीं, वो इसको उड़ाएगा, तो विचार क्या था पहले वाला, कि मैं बहुत इंपॉर्टेंट हूं और मच्छर की बात कुछ नहीं है, इसको हटाओ, जैन संप्रदाय का व्यक्ति कहेगा कि एवरीथिंग जो हिंसा है वो एक पाप है ना, तो विचार चला, तो कई बार क्या है, विचार हमेशा सबकॉन्शियस माइंड में रहते हैं, पर हम उसके प्रति कई बार अनभिज्ञ होते हैं और वो हो जाता है, बाद में हम कई बार इसलिए रियलाइज भी करते हैं, अरे कैसे हो गया, मुझे तो बोलना ही नहीं था, सो वर्ड्स गेट ट्रांसलेटेड इनटू एक्शन और वर्ड्स, थॉट्स गेट ट्रांसलेटेड इनटू वर्ड्स, कई बार हमारे मुंह से कुछ निकल जाता है और बाद में हम रियलाइज करते हैं, अरे मुझे बोलना नहीं चाहिए था, तो विचार चला था, अब यहां पे इंपॉर्टेंट क्या है, अगर कोई विचार आपकी बिना की इच्छा के ट्रांसलेट हो गया, एक्सप्रेस हो गया, इसका मतलब मैं मूर्छा में जी रहा हूं, मूर्छित हूं, इसलिए विचारों के प्रति अवेयरनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दिस इज नथिंग बट अवेयरनेस, कि एक एक विचार बिना मेरी मर्जी के कोई विचार नहीं चलेगा, हम कहते गुस्सा आ गया, आया नहीं, आप लाए हो और विचार चला पहले, आप एंटर किए, आप घर में माता पिता से लड़ाई हो गई और एंटर कर गए यहां पे, है ना, आपको गुस्सा आया हुआ है, यहां पे आपके प्रिंसिपल मिल गए, डायरेक्टर मिल गए, अब भी गुस्सा करेंगे, अब कहां गया गुस्सा, आपके सर नमस्ते, अब गुस्सा गायब, गुस्सा मैं लाया हूं, इट इज नॉट नेचुरल, हम गुस्से को भी स्वाभाविक बोल देते हैं, गुस्सा मैं लाता हूं, वेरी नाइस, आई एम कमिंग ऑन टू दैट, एक्चुअली इट हैज बीन प्रैक्टिस्ड, ये चीज हमने प्रैक्टिस कर रखी है, इसलिए हमारे ऑटोमेटिक एक्शन में आ गई है, इसलिए वो अब इसलिए बार बार पछताते रहते हैं, दुखी होते रहते हैं, क्योंकि वो प्रैक्टिस जो है सारा है ना, इसलिए उस प्रैक्टिस को रोकने के लिए पहले आपको थॉट्स के अंदर दुनिया की में एंटर करना पड़ेगा, कि विचारों में है क्या, और ये विचारों का उद्गम कहां है, विचार कहां से ओरिजिनेट हो रहा है, तो अभी हम जो बात कर रहे हैं वो एक इंटरनल वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, एक चैतन्य संसार की बात कर रहे हैं, दो तरह के संसार हैं, एक है मटेरियल वर्ल्ड जो हमारी बॉडी है, दूसरा है एक चैतन्य संसार, चेतना का संसार, जहां पे सोचने विचार की अद्भुत क्षमता है, और पहला चैतन्य संसार और बॉडी संसार, इन दोनों का ये आपस में सहअस्तित्व में है, पर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, सहअस्तित्व में है ना, लेकिन जो विचार करने की क्षमता है वो खाना आपने कम खाया तो उससे वो प्रभावित नहीं होता, आपने 10 दिन की फास्टिंग की तो आपको मेरे विचार कम हो रहे हैं क्योंकि मैंने खाना नहीं खाया, ऐसा होता है, ऐसा कभी नहीं होगा, तो वो जो क्षमता है चैतन्य संसार की वो इंटैक्ट रहती है, तो हम चैतन्य संसार में एंटर करके समझने की कोशिश कर रहे हैं कि अंदर जो हमारे इंटरनल कई बार जो द्वंद होते हैं, जो भूचाल आता है, उसका मूल कारण क्या है, क्योंकि अंदर डिसहार्मनी अंदर डिसहार्मनी होगी तो मेरी रैशनल डिसीजन मेकिंग कहीं ना कहीं इंपैक्ट करेगी नेगेटिवली, तभी तो हम बात कर रहे थे कि बाद में हम रियलाइज करते हैं अपनी गलतियों को, अपने डिसीजंस को, कि ये डिसीजन मैंने कैसे ले लिया,
इमेज मुझसे कैसे निकल गया, ये एक्शन मैंने क्यों लिया। और कई बार क्या होता है, लाइफ में ऐसे टर्न आते हैं कि जहां यू टर्न नहीं होते हैं। एक बार मुंह से निकल गया कि एक्शन हो गया, अब पूरी जिंदगी भर वो डेंटिंग पेंटिंग करते रहो लाइफ की। वी विल नॉट बी एबल टू अचीव व्हाट एवर वी वांटेड टू बी, है ना। इसलिए अगर हम पहले से तैयार हो जाएं, सचेत हो जाएं, अलर्ट हो जाएं अपने विचारों के प्रति, अपने भावों के प्रति, तो कितने सारे संबंध टूटने से बचेंगे, होंगे कि नहीं, आप बताइए। तो इसलिए आपके विचार क्यों इंपॉर्टेंट हैं, बिकॉज अब देखिए यहां पे ये आपका आइसबर्ग है। आइसबर्ग का कितना परसेंट आपको बाहर नजर आता है? 8-10%, 15%, वो ज्योग्राफिकल कंडीशंस पे डिपेंड करता है, 20% भी हो सकता है, पर एवरेज ले 10%। ये जो अंदर का है ये कितना है, 90%, पर ये जो बाहर का नजर आता है ये अंदर की वजह से है। तो इसको ह्यूमन से हम कनेक्ट कर सकते हैं। आपको क्या नजर आता है, आपको किसी व्यक्ति का क्या नजर आता है, उसका व्यवहार नजर आता है, उसका आचरण नजर आता है, उसके कार्य करने की शैली नजर आती है, लेकिन क्या आप उसके विचार देख पाएंगे? विचार नहीं देख पाते, क्यों? क्योंकि वो इनविजिबल है, इनविजिबल एंटिटीज है। चैतन्य संसार में होने वाली क्रियाएं हैं, एक्शन एक्टिविटीज हैं, है ना। आप जो अगर मेरा व्यवहार देखेंगे, मेरे काम करने का तरीका देखेंगे, वो कहां से गवर्न हो रहा है, मेरे विचारों से गवर्न हो रहा है। इसलिए एक आदमी के काम करने की शैली अलग तरह की होती है, दूसरे की अलग तरह की। इसका मतलब दोनों के विचारों में कहीं डिफरेंस है, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरी थिंकिंग किसको इंपैक्ट करती है, सीधा सीधा ह्यूमन कंडक्ट को, आचरण को। आचरण के दो कॉम्पोनेंट्स हैं, कार्य और व्यवहार। कार्य किसको बोलते हैं? कार्य बोलते हैं व्हेन आई इंटरैक्ट विद रेस्ट ऑफ नेचर। मेरे अलावा यहां पर तीन एंटिटीज हैं एग्जिस्टेंस में। एक है मटीरियल ऑर्डर, जिसमें भूमि, वायु, पानी, एयर, मिनरल्स, एवरीथिंग मटीरियल, है ना, पदार्थ अवस्था। दूसरी है बायो ऑर्डर, प्राणिक ऑर्डर, उसमें क्या है, पेड़ पौधे, घास, हर्ब्स। तीसरी क्या है, एनिमल ऑर्डर। और चौथी ह्यूमन ऑर्डर। तो व्हेन आई इंटरैक्ट विद अदर एंटिटीज, जैसे किसान है, खेत में काम कर रहा है, वो वर्क कर रहा है, तो ये वर्क बिहेवियर क्या हुआ, व्हेन आई इंटरैक्ट विद अदर ह्यूमंस इट इज बिहेवियर। तो एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इधर आई एम वर्किंग और बिहेविंग, और आई एम डूइंग बोथ। ये भी हो सकता है कि दोनों में एक साथ काम कर रहा हूं, है ना। मैंने किसी किसान हूं और एक हायर कर रखा है, एक व्यक्ति से बात भी कर रहा हूं और कॉल भी चला रहा हूं, ठीक है जी, ये बात ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अब इंपॉर्टेंट बात क्या है कि थिंकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट्स गेट ट्रांसलेटेड इनटू बिहेवियर और माय वर्क। इसलिए दो व्यक्तियों के बीच में आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं उनके कार्य व्यवहार के तरीके से। एक आदमी का व्यवहार अलग है, दूसरे व्यक्ति का व्यवहार इट वुड बी नेगेटिव साइड, इट मीन द अदर वन मे बी ए पॉजिटिव साइड, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, विचारों में प्रॉब्लम है, विचारों में डिफरेंस है, वही तो कन्वर्जन होगा। अब पॉइंट क्या है कि जो विचार है, जिसको मैं कल्पनाशीलता का नाम दे रहा हूं, कल्पनाशीलता इज नथिंग बट थॉट्स, डिजायर एंड एक्सपेक्टेशन, तीनों वर्ड मिला के एक शब्द बोला गया इमेजिनेशन, कल्पनाशीलता। अब पॉइंट क्या है कि आपके विचारों को कौन गवर्न कर रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, ये पता लग जाए कि विचार कहां से ओरिजिनेट हो रहा है, कहां से आपके विचार कहां से बनते हैं, आपके विचारों को कौन बनाता है। हाँ जी, इमोशन और विचार तो साथ साथ चलेगा, बेसिकली इमोशन और फीलिंग, अभी इसको टच करेंगे। हाँ जी, वेरी नाइस, वेरी नाइस। दो हमारी आस्थाएं हैं, आज आस्थाएं कई बार अनकॉन्शियस माइंड में होती हैं, इसे कहेंगे सबकॉन्शियस माइंड, है ना। हमारे एक्सपीरियंसेस, अनुभव, कंडीशंस, सर्कमस्टेंसेस, है ना, ये हमारे विचारों को शेप देती हैं। और ये जो हमारी आस्थाएं हैं, जो हमारा 0-10 साल के बच्चे के विचार एक तरीके से कॉन्क्रीट हो चुके होते हैं, क्योंकि उसने पेरेंट्स को देखा, है ना। तो बेसिकली लेट अस सपोज एक घर में दो बच्चे हैं, ट्विंस हैं, यहां पे पेरेंट्स सेम, स्कूल सेम, सोसाइटी सेम, एक तरह का मीडिया देख रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि दोनों के विचार एक जैसे होंगे? इसका मतलब क्या हुआ,
कि मेरा जो परिवेश है, मेरा जो स्कूल है, ये सब एनवायरमेंट, एक्सटर्नल एनवायरमेंट, ये मेरे थॉट्स को कंट्रोल नहीं कर रहा, ये मेरी एज्यूमिंग को कंट्रोल कर रहा है कि मैंने क्या मान लिया है। घर में दो बच्चे हैं, उन्होंने एक मूवी देखी, एक और मूवी में हीरो भी था और विलेन भी था, दोनों की कंडीशनिंग एक जैसी, दोनों का ब्रॉटअप एक जैसा, एक ने कहा मुझे तो हीरो की तरह बनना है, जिंदगी हो तो ऐसी हो, दूसरे ने कहा विलेन कि असली जिंदगी तो यही है, देखो कैसे डरा के धमका के रखता है ना, वो बाइक कितनी तेज चलाता है, मुझे तो ऐसा जीना है। अब ये बनेगा डाकू और पहला वाला बनेगा साधु, तो इसलिए एक घर में दोनों व्यक्ति आपको मिल सकते हैं, साधु प्रवृत्ति का भी मिल सकता है और डाकू प्रवृत्ति का भी मिल सकता है। इसका मतलब व्हाट इज इंपॉर्टेंट, माय अज्यूमिंग, कि मैंने क्या मान लिया है, थिंक अबाउट इट, कि मैंने क्या मान लिया है। इसलिए आप एक घर में सभी भाई बहनों के बीच में डिफरेंस देखेंगे, सभी कुछ एक जैसा है तो व्यवहार एक, बिना गाली के बात नहीं करता, माता पिता वही सेम, स्कूल सेम, एवरीथिंग इज सेम। इसका मतलब व्हाट आई अज्यूम्ड, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ व्हाट अजम्पशन, व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट अज्यूमिंग, किसके बारे में, किस चीज के बारे में मानना, बताइए किस चीज के, वहां के सामने लिखा है, मैं तो साथ साथ पेपर भी आउट कर देता हूं, बताइए जिंदगी के बारे में, क्या जीवन है, एजुकेशन का पर्पस क्या है, योगा का क्या पर्पस, बहुत सारी चीजें हैं, शादी किस लिए है ना, क्यों, कैसे, कब, बहुत सारे क्यूज, जीना क्या है, जीना कैसे है, जीना क्यों है, है ना, शादी क्या है, शादी कैसे की जाती है, शादी क्यों, इसी तरीके से पढ़ना क्या, पढ़ना कैसे, पढ़ने का पर, हर चीज के बारे में जो कितने सारे, उनके बारे में आपकी क्या मान्यताएं हैं। अब मानो किसी ने कहा जीना खाने पीने का नाम जिंदगी है, हनी सिंह बन जाओ, वही वही मजेदार जिंदगी है। दूसरे ने कहा जीना, जीना तो ये है कि जब आप अपने फैमिली का, अपने सोसाइटी का, नेचर का, इनके लिए कुछ कॉन्ट्रीब्यूट कर पाओ, ये जीना है। अब देखिए दोनों के जीने में अज्यूमिंग में फर्क है, उनके थॉट में फर्क होगा कि नहीं होगा। पहले वाले के थॉट में क्या चलेगा, खाना पीना, स्विगी, जोमैटो, है ना, मूवी, दो दो बजे तक जागना। हाँ जी, कॉन्क्रीट कह सकते हैं, मैं इसको कॉन्क्रीट इसलिए, हाँ, इट विल लीड टू थॉट्स, इट विल लीड टू, इट विल, इसको ये बोलेंगे, इट विल गवर्न माय थिंकिंग प्रोसेस, अज्यूमिंग गवर्न्स माय थिंकिंग प्रोसेस। क्यों, क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि मेरी अजम्पशन अगर चेंज हो जाती है तो मेरी थॉट प्रोसेस भी चेंज हो जाएगा। अगर मानो वही पहला वाला व्यक्ति किसी के संपर्क में आ गया है ना, तो वो उसको जो थॉट प्रोसेस, वो उसको एक नया एक राह दिखाएगा कि देखो जीना ये भी हो सकता है। अब उसको जब जी के देखेगा, कहेगा यार ये इसमें ज्यादा मजा है, उसमें तो थोड़ी देर का मजा है खाने पीने में, पर यहां तो 24/7 का मजा है, खाना पीना नहीं रुक रहा, वो भी चल रहा है, पर नियंत्रित हो गया, पहले मैं अनियंत्रित था, ये फर्क आएगा। हाँ, हो सकता है, यस, बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन है ऐसे। तो पॉइंट क्या है यहाँ पे, हैंड होल्डिंग इंपॉर्टेंट है, कोई साथ में एक राह दिखाने वाला, हैंड होल्डर, कि देखो ये भी रास्ता है, प्रपोजल के रूप में। हाँ जी, आप कुछ कह रहे थे, कम अगेन, बहुत बढ़िया। किसी टेररिस्ट को आप बचपन में ले जाके टेररिस्ट कैंप में उसके अज्यूमिंग चेंज कर सकते हो कि जब तक आप दूसरों को मारोगे नहीं आप सुखी नहीं हो सकते, जब तक आप 10 को नहीं उड़ाओगे आपका जीवन सफल नहीं होगा, उन्होंने ये मान लिया। अब आप उसको वापस ह्यूमन वर्ल्ड में ले आओ, उसकी इसकी कंडीशनिंग को डीकंडीशनिंग कर दो, वो सही हो जाएगा। किरण बेदी जी ने समझ लिया, उन्होंने जेलों को आश्रम में बदल दिया। उन्होंने कहा कि बाय बर्थ ये नहीं हुआ है काम, उसकी अज्यूमिंग में डिफॉल्ट है, तो उसको ठीक कर देते हैं, क्या बड़ी बात है भाई। 15-20 साल अगर एक एजुकेशन सिस्टम में आदमी लगाता है और उसकी कंडीशनिंग ऐसी हुई है कि उसकी अज्यूमिंग खराब हो गई, तो कम से कम 15-20 साल, मतलब कम से कम 3-4 साल तो ठीक होने में चाहिए। तो यहाँ पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। 15 साल से मैं एक तरह की थॉट को कैरी कर रहा हूँ, 15 साल से मैं अजम्पशन कैरी कर रहा हूँ, सो इट टेक्स टाइम टू रिवर्स, बट इट इज पॉसिबल। क्यों? क्योंकि हर एक आदमी लेफ्ट राइट साइड को जीना चाहता है, चाहना हमारी ठीक है, इसका हमारी हमारी जो मूल इंटेंशन है सही जीने की, और दूसरों के साथ भी सही जीना चाहते हैं हम एक्चुअली।
मैं आपसे पूछूं, आप देखिए, आप अपने नेचुरल एक्सेप्टेंस को चेक कीजिए, आप किसी के साथ, किसी भी ह्यूमन के साथ आप हार्मनी में जीना चाहते हैं, संगीत में जीना चाहते हैं या विरोध में जीना चाहते हैं? किसी के साथ कह रहा हूं मैं, चाहने की बात हो रही है अभी, अभी केवल चाहने, मैं कह रहा हूं आपका कोई कितना बड़ा दुश्मन क्यों ना हो, आप दुश्मनी उसको क्योंकि गलत किया इसलिए गलत कर रहे हैं, पर अगर हम वास्तव में ठंडे दिमाग से दोनों से पूछें कि आप दोनों में चाहते क्या हो, अच्छे संबंध चाहते हो या आपस में ये जो विरोध का संबंध चाहते हो, तो आंसर एक ही आएगा, एंड दैट्स कॉल्ड कॉलिंग ऑफ इनर कॉन्शियसनेस, अंतरात्मा की आवाज जिसको बोलते हैं, और वैल्यू एजुकेशन में इसको बोला गया नेचुरल एक्सेप्टेंस। व्हेनेवर वी हियर दैट वॉइस, आंसर रिमेन्स द सेम ऑल द टाइम। 8 बिलियन लोगों का आंसर एक ही आता है इसमें, क्योंकि मैंने आज तक अभी तक 10,000 लोगों से बात की, क्वेश्चन पूछा, एक व्यक्ति ने भी कहा कि मुझे विरोध में जीना मंजूर है, क्योंकि हम किसी चीज को समझे नहीं है इसलिए विरोध में जीते हैं, तो किसी चीज को समझना शेष है, हमारी जो आधी अधूरी नॉलेज है एक्चुअली, है ना, तो नॉलेज, हमने इंफॉर्मेशन को नॉलेज समझ लिया है, तो नॉलेज कुछ और ही है, सेल्फ अवेयरनेस की बात हम कर रहे हैं। जी सर, व्हाट सर, वेरी नाइस क्वेश्चन, इसलिए हम ये पूरी की तरह सेल्फ एक्सप्लोरेशन बेस्ड है, जब भी हम ये बात करते हैं कि आप बताइए आप अंदर से क्या आवाज आती है, तो एक ही आवाज आती है, इसका मतलब कंडीशनिंग नहीं है, अगर आधी 60% एक आवाज आए, दूसरी बाकी दूसरी आवाज आए, इसका मतलब कंडीशनिंग है, केवल एक ही आवाज आए तो इसका मतलब ये नेचुरल एक्सेप्ट अंदर की आवाज है, वो हमारा मूल स्वभाव से आवाज आ रही है, एंड इट्स एन इनेट इनकरप्टेबल फैकल्टी वी आर बॉन्ड विद, वी आर ब्लेस्ड विद एक्चुअली। आप पूछिए, ना समझी की वजह से भी वही बात कर रहे हैं, ना समझी होगी तो हम कंडीशनिंग के हिसाब से जिएंगे, अभी करते हैं उसकी बात भी। हाँ, कंडीशनिंग की वजह से वो जो अंदर की आवाज है उसको दबा दिया जाता है, लेकिन जब आपकी ऊपर की जो डस्ट की लेयर्स है ना, आप उनको डीकंडीशनिंग में अगर जैसे आश्रम में ले गए, जब उनकी लेयर्स की डस्ट हटाई, है ना, जो डस्ट की लेयर हटाई, तो पता लगा कि जो अंदर की आवाज है वो तो सबके साथ जीने की है, खुद भी सुखी रहने की है और दूसरों के साथ सुख बांटने की है, बाहर आ जाता है वो। सर, नाइस क्वेश्चन सर, तो अभी क्या है सर, जो बात कर रहे हैं वो एक फिजिकल वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, दिन रात तो रहेगा ही, पर अगर हमारी जिंदगी में अगर दिन की और अंधेरे की बात करें, तो अंधेरा क्या है ये समझने की जरूरत है, और रोशनी क्या है उसको समझने की जरूरत है। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, इस कमरे में अंधेरा है, आप एंटर किए, है ना, अब इस अंधेरे को कैसे बाहर निकालेंगे, बाल्टी भर भर के, कि चलो एक एक बाल्टी उठाओ और बाल्टी भर भर के बाहर निकालो अंधेरा, यू विल स्विच ऑन लाइट। इसका मतलब अंधेरा क्या है, सिंपली प्रकाश का ना होना अंधेरा है, क्योंकि प्रकाश नहीं है। अगर फिजिकल वर्ल्ड में भी अगर देखें इस बात को, क्योंकि सूरज नहीं है इसलिए अंधेरा है, जैसे प्रकाश होता है अंधेरा का, मतलब अंधेरे का अपना कोई अस्तित्व ही नहीं है, क्योंकि प्रकाश की कमी है। तो हम अपने जीवन, अगर चैतन्य संसार की बात करें, अगर मैं कोई गलती कर रहा हूं तो इसका मतलब मैं किसी चीज को समझा नहीं हूं। पर आप क्वेश्चन बनाए रखिएगा अपना, अगली स्लाइड में शायद इस पे और थोड़ा प्रकाश हम डालेंगे, है ना, उसको डिस्कस करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं ज्वाइंटली, ठीक है जी। सो अब जो एज्यूम करते हैं इन चीजों के बारे में, एज्यूम करते हैं पर्पस ऑफ लाइफ, रिलेशनशिप क्या है, मेरा रोल क्या है, मेरा पर्पस क्या है, मैं यहाँ कहाँ किस लिए हूं। अब अगर इसमें मेरी एजम्पशन गलत हो गई, मानो मैं कहता हूं कि चलो पैसे की बात करें, है ना, क्योंकि हमने पैसे को सुख से कहीं जोड़ रखा है कि जितना सारा पैसा उतना सुख, क्या हमने इसको वेरीफाई किया कभी, हमने मान ही रखा है, इसलिए हर एक आदमी क्या आकांक्षा होती है, कम से कम 4 लाख की सैलरी तो मिले हर महीने, खासतौर पे जितनी बड़ी डिग्री उसकी उतनी महत्वाकांक्षाएं बढ़ जाती है कि मैं तो आईएम से पास हूं तो कम से कम 6 लाख का पैकेज तो चाहिए ही चाहिए, है ना। तो बेसिकली क्या है, अगर हम इस बात को देखें तो हम क्या देखें कि ये तीनों चीजें, एनवायरमेंट, स्कूल, पेरेंट्स, ही हमारी एज्यूमिंग को शेप करते हैं, राइट, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो शेप करते हैं। कई बार क्या हो सकता है कि आपका पेरेंट्स अच्छे नहीं है, अनपढ़ है, बच्चा आईएएस ऑफिसर बन गया, या
पेरेंट्स बहुत समझदार है, बच्चा डाकू बन गया, कुछ भी हो सकता है. सो दिस टोटली अपॉन माई एज्यूमिंग, विचार एज्यूमिंग पे बेस्ड है कि मैंने क्या माना हुआ है ना, मैंने क्या समझा है. अब मानो जैसे मनी की बात कर रहे थे, तो व्हाट डू यू थिंक अबाउट मनी? अगर मनी के बारे में आप कहूं आपकी क्या मानना है, तो आप क्या बोलेंगे? मनी कैन बाय थिंग्स, और हाँ, और एक और आ गई assumption. अब इसको चेक करते हैं कि जानना है या मानना है. और दो जी, और मैं मना कब कर रहा हूं? मैंने तो मना किया नहीं है भाई, पैसा है तभी तो मैं गाड़ी से इधर आया हूँ, गाड़ी चला के आया हूँ, है ना. गाड़ी नहीं होती तो बस से आता, तब भी पैसा चाहिए किराए का, पैसा तो चाहिए ही चाहिए. पर मैं कहूं पैसा सब कुछ है, पैसा सब कुछ कर सकता है, तो हम इसको वेरीफाई कर लेते हैं. पॉइंट क्या है कि पैसा इंपॉर्टेंट है, और दूसरी स्टेटमेंट आती है कि पैसा ही सब कुछ है. ये दो स्टेटमेंट है ना. तो अगर अब इसको वेरीफाई कर सकते हैं, सिंस वी हैव गॉट द पावर ऑफ थिंकिंग, वी कैन वेरीफाई ईच एंड एवरीथिंग. पैसा सब कुछ कर सकता है, तो क्या पैसा पति पत्नी के संबंध को ठीक कर सकता है? पेरेंट्स और बच्चों के संबंध को ऐसा कुछ, पैसा पिताजी बहुत अमीर है, है ना, और बच्चा उनके साथ डेली बैठता है, प्यार करता है उनको क्योंकि पैसा है, या संबंध खराब है तो क्योंकि उन्होंने कहा बेटा मेरी लॉटरी निकल गई है अब आ जा, तो संबंध बहुत अच्छे हो गए, है ना. अंध मन की बात कर रहा हूं, मन से दिखावे की तो बात अलग है. तो कितना बड़ा पद हो, कितना ज्यादा पैसा हो कि वो संबंध अच्छे हो जाएं, कि वाइस प्रेसिडेंट बन गया अमेरिका का, प्रेसिडेंट बन गया, अब इसके देखो संबंध अच्छे हो गए, है ना, या पैसा आ गया, इसका मतलब पैसे की लिमिट है. लेकिन हमने क्या माना हुआ, पैसा सब कुछ कर सकता है, दैट्स एन इश्यू. आपको इससे प्रॉब्लम क्या है, इसमें प्रॉब्लम क्या है कि अगर हमने मान लिया कि पैसा सब कुछ है, तो मेरी जो इच्छा होगी वो इसी के इर्द गिर्द घूमेगी. पैसा तो बहुत है. पैसा तो बहुत है. है ना. तो यहां पे इसको क्या कर दिया हमने, अगर कहते हैं मनी इज एवरीथिंग, पैसा ही सब कुछ है, इट इज नथिंग बट ओवर इवैल्यूएशन, बिकॉज इट हैज इट्स लिमिटेशन, बिकॉज इट कैनॉट मेंटेन रिलेशनशिप्स, इट कैनॉट एंश्योर इंटरनल हार्मनी. कैन इट थिंक अबाउट इट. एक आदमी बहुत दुखी है और उसकी लॉटरी लग गई, हाँ अब अंदर से मेरा मन शांत हो गया, कितनी देर के लिए हो गया ये उससे और पूछ लो. वो तो ओवर इवैल्यूएशन में, वो एक्साइटमेंट जोन में चला गया, मर ही गया. हाँ जी, एक सेकंड, कम अगेन. पैसा, हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ उसी को छोड़ रहे हैं सर, आ रही है ना सर, हमारी वही बात कर रहे हैं हम कि हमारे रिलेशनशिप को कौन परेशान करता है, वो इस तरह की ये जो हमारी ओवर इवैल्यूएशन है. अब देखिए, अगर मैंने मान लिया कि पैसा ही सब कुछ है, तो इट इज क्वाइट लाइकली दैट आई वुड एक्सप्लॉइट पीपल, उनको करूंगा जो सबसे पहले मेरे सबसे पहले भाई का भाई का घपला करूंगा. इसलिए आप देखिए कोर्टों में 50% केस प्रॉपर्टी डिस्प्यूट के, भाई से ज्यादा इंपॉर्टेंट मान लिया, उससे भी माना है, मैंने भी माना है ना. तो इसका मतलब जो मैंने माना हुआ है बिना जांचे, क्यों? क्योंकि वो कह गए 1,000 करोड़ की कंपनी खड़ी करनी है, किसी से हम प्रभावित हो गए. तो इसका मतलब क्या है, हम अभी प्रभाव और दबाव में जी रहे हैं, बिना वेरीफाई किए एक बड़ा वायरस हमारे अंदर डंप कर दिया गया है. अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पैसा जरूरी नहीं है, पैसा जरूरी है, पर पैसा सब कुछ नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है बात. क्योंकि अगर मैंने पैसा सब कुछ इंपॉर्टेंट मान लिया, तो मैं चीट करूंगा लोगों को, आई वुड टेंड टू बिकम अनएथिकल, जहां भी मेरा दाव लगेगा मैं चोरी करूंगा, जहां भी दाव लगेगा, है ना. तो अभी क्या है, पैसे को मैंने भगवान मान, सब कुछ मान लिया, ये ओवर इवैल्यूएशन है. मैंने कह दिया कि पैसा सब दुखों की जड़ है, ये अंडर इवैल्यूएशन है ना, कि भाई पैसे से बहुत
ऐसे से घर बिखरते हैं, ये मैंने मान लिया पैसा नहीं होना चाहिए, अंडर रिवैल्यूएशन, ऐसा तो नहीं है। चेक कर लीजिए कि पैसे के होने से घर बिखरे हैं या समझ के ना होने से घर बिखरे हैं। यही तो हम बात करने की कोशिश, समझने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर समझ है तो उस पैसे का सदुपयोग होगा उन्हीं संबंधों के लिए, वरना समझ नहीं है तो उन्हीं संबंधों को मैं दुरुपयोग करूंगा पैसा कमाने के लिए। इसको ऐसा, ये भी एक assumption हो सकती है, समझदार है तो वहां पे शांति है और पूरी इंटरनल पर्सनल हार्मनी भी है। इसको चेक, अगर विक्षिप्तता है तो कुछ और वजह से है, उसको समझने की पूरी कोशिश करते हैं। अभी गैर, अभी उसी को कंक्लूड करेंगे, उसी से कंक्लूड करेंगे सर। हाँ जी, नहीं मैंने ऐसा नहीं कहा, मैंने ऐसा नहीं कहा, फिर आप रिज्यूम कर रहे हैं। मैंने ये नहीं कहा कि जिसके पास पैसा है, मैंने कहा पैसे के अलावा कुछ और भी चाहिए। मैं भी उसी पे आ रहा हूँ धीरे धीरे। हाँ ठीक है, हाँ पूरी बात समझ लेते हैं तो ये बात क्लियर हो जाएगी। तो मुझे थोड़ा सा, मेरे पे घड़ी एक्चुअली उधर, आप बताएं टाइम कितना है, तो मुझे बहुत तेजी से निकलना पड़ेगा, उससे आपके मुझे लगता है काफी क्वेश्चन रिजॉल्व हो जाएंगे, है ना। तो मुझे एक्चुअली ज्यादा टाइम लग गया इस बात में। तो कई बार क्या करते हैं, ओवर इवैल्यूएशन करते हैं, कई बार अंडर इवैल्यूएशन करते हैं, और कई बार अदरवाइज इवैल्यूएशन करते हैं। इवन हम अपना भी ओवर इवैल्यूएशन कर देते हैं कई बार, वस्तुओं के अलावा अपना भी। मानो मेरे पास कोई बहुत बड़ी डिग्री आ गई, पीएचडी कर ली मैंने, तो मुझे लगा मैं दूसरों से ज्यादा इंपॉर्टेंट हूं, ज्यादा श्रेष्ठ हूं। सो इट इज नथिंग बट ओवर इवैल्यूएशन, एंड ओवर इवैल्यूएशन इज नथिंग इफ आई ओवर इवैल्यूएट माई सेल्फ ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट, पोस्ट, मनी, इवन एज और फिजिकल एट्रीब्यूट, इट इज नथिंग बट ईगो। क्योंकि मैं जब ओवर इवैल्यूएट कर रहा हूं तो कहीं ना कहीं दूसरे का अंडर इवैल्यूएशन भी कर रहा हूं, क्योंकि रिलेटिव टर्म है ना। सो इट सुपीरियरिटी जो कॉम्प्लेक्स मेरे अंदर आ गया है, इसकी वजह से क्या होगा, आई विल गेट इनटू ईगो ओन। और समटाइम्स द सेम पर्सन हु हैज ओवर वैल्यूटेड हिमसेल्फ ऑन द बेसिस ऑफ समथिंग, इफ ही कम्स अक्रॉस समवन हु हैज ए बेटर पोस्ट और मोर मनी, देन आई स्टार्टेड अंडर वैल्यूटिंग माई सेल्फ। तो मैं कभी ओवर वैल्यूटेड मोड में रहता हूँ, कभी अंडर वैल्यूटेड मोड में रहता हूँ, कि मेरे पास पोस्ट आ गई, दूसरा अब एक कोलीग से मिला, उसके पास ज्यादा पैसा है, तो अब अपने अंदर एक गरीबी का भाव आने लगता है। तो ये मानसिक गरीबी है। तो ये मानसिक गरीबी किसी प्रकार भी हो सकती है, लैंग्वेज के बेसिस पे भी हो सकती है, कि आप अच्छी, आप बोलते हैं हिंदी बोलते हैं या कुछ ठीक ठाक इंग्लिश बोलते हैं, और कोई सर्राटेदार अंग्रेजी वाला आ गया तो आपको लगा आप फीके पड़ गए, अभी हमारा कॉन्फिडेंस ऐसे हिलता रहता है ना। इसे कहेंगे मानसिक गरीबी, कि हमारे पास इतना है कि हम अच्छी इंग्लिश और लैंग्वेज किस लिए, ताकि हम अपने अपनी बात को दूसरी जगह ठीक ठीक रख सकें। पर उसी भाषा, उसी पैसे, उसी पोस्ट की वजह से अगर मेरे में मानसिक गरीबी आ जाए तो ये फियर क्रिएट करेगा, है ना। मैं अपने को छोटा समझने लगूं किसी बात से, दैट्स ए प्रॉब्लम ऑफ सीरियस प्रॉब्लम एक्चुअली। सो अभी क्या है, अभी कभी हम ओवर इवैल्यूएशन मोड में रहते हैं, अंडर इवैल्यूएशन मोड में रहते हैं, अदरवाइज इवैल्यूएशन मोड में रहते हैं। अगर हमने पैसे को ज्यादा इंपॉर्टेंट मान लिया, देन आई टेंड टू बिकम अनएथिकल। तो छोटे छोटे वीडियो देखते हैं जो हमने बात की इस बात को समझने के लिए, कि ओवर इवैल्यूएशन और अंडर इवैल्यूएशन का क्या इंपैक्ट पड़ता है लाइफ में, हाउ इट इंपैक्ट्स माई डिसीजन मेकिंग। Whether accept it or not.
I think, if I assume money is everything, what it will lead to? What I assume that governs my thoughts, because this thought is with me all the time. If it goes this way or this way, because if I ab mujhe kya hai, mujhe duniya ka sabse ameer aadmi banna hai, powerful aadmi banna hai. Ameer aadmi ke liye kisi ko to exploit karna padega aapko. Is sab ko kaun karta hai? Ye jo hamari jo governing hai, jo assuming process hai, isme sabse prominent role hai media ka, hai na? Media hame batati hai, point kya hai? The power of verification is not used, क्योंकि पूरी की पूरी conditioning है हमारी, mass brainwashing. When gifts are assured, happiness is guaranteed, है ना? Get more for less, 20% free, 30% free, तीन के साथ चार free. अब देखिए पूरे पूरा का पूरा mass jacking है ये. ये नहीं पता कि वो shirt जो 500 की थी वो 2000 रुपए की है अभी, उसके rate बढ़ा दिए गए हैं. लेकिन क्योंकि conditioning है, हमें लगता है चलो, है ना? फिर हैप्पीनेस इज अ फास्ट कूलिंग एसी, कि अगर घर में पति पत्नी के बीच में झगड़ा है तो ये वाला एसी ले आओ, ठीक हो जाएगा. क्योंकि असली सुख तो वही है. तो आपको एसी ना लगाएं, एसी लगाएं पर ये समझ लीजिए सुख नहीं लाएगा, वो सुविधा है. सुविधा और सुख में फर्क है. वो बॉडी का कंफर्ट है, पर जो अंदर चलते ना संसार का कंफर्ट है, वहां विचारिक शांति और इंटरपर्सनल हार्मनी इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो अगर ऐसी बात होती, अगर ये स्टेटमेंट सही होती, तो जितने भी बिलियनेयर मिलियनेयर्स होते वो सड़क पे चलते हंस रहे होते, और पति पत्नी गाड़ियों में बैठ के खिड़कियों से बाहर नहीं देख रहे होते. अगर समझ की कमी है, मैं ये नहीं कह रहा पैसा है तो समझ, अगर सुख नहीं आएगा, पैसे के साथ कुछ और चीज है जिसकी वजह से सुख है ना? तो हमें लगता है कि जब तक पेंशन नहीं मिलेगी हम सुखी नहीं हो सकते हैं. तो ज्यादा चाको ज्यादा खुशी, पूरा का पूरा मीडिया है ना, इसे ब्रेन वॉश कर रखा है. टू यू कांट टेक मोर, यू स्टिल वांट मोर. और यही सच्चा प्यार है. दिस बीइंग टोल्ड 100 times, है ना? एंड अल्टीमेटली प्रोस्पेरिटी बर्गर, एंड अल्टीमेटली हमने इसी को जीवन शैली सुख मान लिया, कि कम से कम एफर्ट्स में इसको हमने सुख, इसको हमने जीवन मान लिया, कि फिंगर एफर्ट्स पे सब काम हो जाए बटन दबाने से, है ना? पर क्या खोया और क्या पाया
है ना. सो अच्छे लगोगे तभी अच्छे दिन आएंगे. इसका मतलब बाहर से अच्छा लगना इंपॉर्टेंट है, अंदर चैतन्य संसार उजड़ा हुआ है उसकी कोई परवाह नहीं है. इसलिए हमारा पूरा ध्यान किस पे रहता है कि सुंदर दिखने पर, कि सुंदर दिख जाए किसी तरीके से. इसलिए गोरा रंग ये सब पूरी तरह के जैसे एक पागलपन सवार है अंग्रेजी का, फेयर स्किन का. अब सोचिए एक बच्चा जिसको यही क्लैरिटी नहीं है, उसने कलर को ओवर इवैल्यूएट कर दिया फेयर स्किन को, अब वो क्या करता रहेगा, वो क्रीमें लगाता रहेगा पूरे दिन भर, शीशे में 10 बार देखेगा, है ना. इसलिए फेयर एंड लवली मेंस के लिए भी आ गई कि लड़कियों को ये बड़ा अनटैप्ड बिजनेस है. सो पहलो अपनी आपकी पहचान आपका ये सूट है, मतलब मेरी पहचान मेरा सूट या मेरा चैतन्य संसार, मेरे भाव, मेरे भावों की दुनिया, मेरे विचारों की दुनिया, मेरी पहचान वो होगी या मेरा ये होगा, और वो कितनी देर तक सुख मिलेगा ये भी चेक कर लो आप, है ना. क्या ये गारंटी है ये पहनने के बाद अब मैं सुखी हो गया हमेशा के लिए, क्या मुझे दुखी, आप मुझे कुछ भी कह दो मैं अंदर से शांत हूं, मेरा कितना अपमान कर लो आप, क्या संभव है. सो तो अभी क्या है, पूरा का पूरा सिस्टम अशोक मसाले स्वाद ही जिंदगी है, है ना. अब आपने थिंक बिग बड़ा सोचो तो दिमाग में क्या एज्यूमिंग है, बड़ी लंबी गाड़ी, ये थिंक बिग है. नाउ इट शुड बी थिंक बिग और राइट थिंग और थिंक राइट, है ना. थिंक राइट होगा तो हो सकता है 3 गाड़ियां ऐसी खड़ी हो जाएं, लेकिन उनका दुरुपयोग नहीं होगा फिर. अभी तो हम दूसरे के चमकाने के लिए गाड़ी खड़ी कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है. जरूरत नहीं है फिर भी गाड़ी खरीद रखी है, जरूरत नहीं है फिर भी 3 की जगह 4 मंजिला खड़ी कर रखा है, फिर कहते हैं 20 तारीख को सैलरी खत्म हो जाती है. सो तो ये जो पागलपन है, ये जो फेयर स्किन को लेकर, है ना. अब स्वाद में सोच है, ये साहब कह रहे हैं कि स्वाद में सोच है, ये हमारे रोल मॉडल्स हैं. और फिर वो कह रहा है कि एवरीथिंग इज ओके, कीप कंज्यूमिंग, है ना. तो आई एम जस्ट कटिंग इट शॉर्ट, थोड़ा सा टाइम कम पड़ेगा नहीं तो. तो अब एक फेयर एंड लवली का एड देख लिया, अब लड़की प्रभावित हो गई, है ना. ब्रिलियंट, तुम मेन डांसर और तुम साइड से पढ़ना. इतना टैलेंट होकर भी पर्दे के पीछे टिया, हमारा सा चेहरा जो है ये लो, स्पेशल 30 दिन वाली ट्यूब है, रोज लगाओ फिर देखो चांद वहाँ या यहाँ. फेयर एंड लवली की नई 30 दिन वाली ट्यूब, रोज लगाओ और 30 दिन में पाओ चांद सा निखार. उजला उजला रूप है तेरा, चांद भी शर्मा जाए. हो गया पूरा. अब ये कचरा जो अंदर भरा हुआ है ये मेरे विचारों को कंट्रोल करेगा, सारे गवर्न करेगा. आदमी जैसे ही मुंह खोलता है ना, रंग को कोई नहीं देखता, ये बात समझने वाली है. मेरा कॉन्फिडेंस मेरे विचारों और भावों की दुनिया से कंट्रोल हो रहा है, मेरा रंग कंट्रोल नहीं कर रहा, मेरी गाड़ी कंट्रोल नहीं कर रही, मेरा लैपटॉप कंट्रोल नहीं कर रहा. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड इट, बट आई एम नॉट सेइंग डोंट हैव इट, बट पहले अंदर के संसार को ठीक कर लिया जाए तो बाहर का जो संसार होगा वो और सुंदर हो जाएगा. मैं तो केवल इतनी बात कर रहा हूँ, है ना. इसका मतलब ये जितना भी मेरा ओवर इवैल्यूएशन, अंडर इवैल्यूएशन, अदरवाइज इवैल्यूएशन है, ये फियर क्रिएट करता है और मेंटल डेप्रिवेशन क्रिएट करता है, जिसकी हमने शुरू में बात की थी, दैट वी आर इन फियर, है ना. अब वही पैसे का, अब मुझे लगेगा ये चीज कमी ही ना हो जाए इसलिए फियर रहेगा, एंड दिस इज नथिंग बट अटैचमेंट. तो हम अननेसेसरी ओवर अटैच हो जाते हैं बहुत सारी चीजों के साथ, और उन्हीं को अपनी जिंदगी का एग्जिस्टेंस, कि अगर ये नहीं है तो मेरा एग्जिस्टेंस खतरे में पड़ जाता है. सो इसका मतलब क्या हुआ, मेरा ये जो पूरा का पूरा ओवर इवैल्यूएशन है ना, जो मानना बेसिकली ओवर इवैल्यूएटेड अज्यूमिंग, इट गवर्न्स माय द होल थिंकिंग प्रोसेस. द होल थिंकिंग प्रोसेस मींस माय होल इमेजिनेशन. अब मेरी डिजायर क्या होगी, दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना. अब अगर सही क्या होना चाहिए इसको भी समझ लेते हैं. अब ये अज्यूमिंग अगर यहां से कंट्रोल हो रही है तो प्रॉब्लम होगी, दैट मे लीड टू माई इरिस्पॉन्सिबल बिहेवियर, that may lead to indefinite conduct, that may lead to unethical practices. पर मुझे अंदर जाके देखना पड़ेगा ये कहां से आ रहा है, क्योंकि मैं फियर में हूं, मेरा अंदर से सिस्टम हिलता रहता है, मेरे में कॉन्फिडेंस की कमी है, सेल्फ एस्टीम डाउन है, मैं दूसरों से हमेशा कॉन्फ्लिक्टिंग जोन में रहता हूं,
तो ये एक मौत के आपको एक मजबूर करते हैं कि थिंक समथिंग इज हिडन समवेयर व्हिच इज एक्चुअली क्रिएटिंग ट्रबल्स, है ना, तो हम क्या करें। अच्छा, तीसरा एक और आता है, इसके अलावा मेरी एज्यूमिंग के अलावा मेरी सेंसेशन, पांच इंद्रिया हमें मिली हुई है, वो भी हमारी गवर्न करती हैं, हमारे किसको, हमारी एज्यूमिंग को, थॉट प्रोसेस को। अभी कोई मान्यता नहीं है कि जिसके पास ये गाड़ी होगी वो बहुत ही सम्माननीय व्यक्ति होगा, अब ये मान्यता हो सकती है, किसी के मन में ये मान्यता नहीं है, लेकिन जैसी लाल गाड़ी निकली घिसटते हो चले गए उसके साथ। अभी संवेदना काम कर रही है कि कुछ देख लिया खाते हुए किसी को, या किसी की लाल शर्ट दिख गई, अब मुझे भी चाहिए क्योंकि मुझे अच्छा फील करना है। कितनी देर का अच्छा फील है, वो खरीदने में कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं कहूं कि मेरे अच्छा फीलिंग उससे जुड़ा हुआ, ये प्रॉब्लम है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि इफ ओवर इवैल्यूएशन, अंडर इवैल्यूएशन, अदरवाइज इवैल्यूएशन, ये तीनों में प्रॉब्लम है, सो व्हाट इज द राइट वे, व्हाट डू वी डू देन, वी गेट इनटू राइट इवैल्यूएशन मोड। हर चीज की सही सही मूल्यन है ना, वो जरूरी है। इफ आई गेट इनटू राइट इवैल्यूएशन मोड, हाउ वुड इट बी पॉसिबल, हर चीज का राइट इवैल्यूएशन, जीवन का इवैल्यूएशन, पैसे का इवैल्यूएशन, दैट मनी इज नॉट द मनी इज नॉट एवरीथिंग, मनी इज नॉट गॉड, बट इट इज इंपॉर्टेंट। आई कैन हेल्प माई सेल्फ, आई कैन बी फ्री, आई कैन हेल्प अदर्स ऑल्सो, आई कैन डू समथिंग सोसाइटी बिल्डिंग एक्टिविटीज, लॉट ऑफ थिंग्स आई कैन डू। अब ये दोनों प्रोसेस, दोनों के थॉट प्रोसेस का रिजल्टेंट क्या होगा, एक का डिस्ट्रक्टिव और दूसरे का कंस्ट्रक्टिव, है ना। सो राइट इवैल्यूएशन कैसे होगा बताइए, एज्यूमिंग से नोइंग की जर्नी है। आई हैव टू नो समथिंग थ्रू वेरिफिकेशन, वट एवर यू हियर वेरीफाई इट, वेयर इट वुड लैंड फाइनली, कहां ये लैंड करेगा। तो इसका मतलब वॉट इज इंपॉर्टेंट, knowing is important, that my knowing is based, must be my assuming must be based on my knowing. जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल, हम कहते हैं कि बड़ों का सम्मान करो, क्या ये इंप्लाई नहीं करता कि छोटों को सम्मान की जरूरत नहीं है। मेल्स का सम्मान करो, क्या ये इंप्लाई नहीं करता कि फीमेल्स को सम्मान की जरूरत नहीं है। एक एक धर्म का सम्मान करो, एक इसका सम्मान करो, क्या ये इंप्लाई नहीं करता कि बच्चों को सम्मान कीजिए। आप बच्चों का सम्मान नहीं करोगे, आप बच्चे से पूछ लीजिए कि भैया आपको इसका मतलब, मैं आपसे किसी भी तरीके अपमान से पेश आ सकता हूं, बच्चे का अगर क्यों भाई, क्योंकि नेचुरल एक्सेप्टेंस सबकी है। मैं अगर आपसे पूछूं, किसी भी उम्र के व्यक्ति से पूछो कि आप सम्मान के साथ रहना चाहते हो या अपमानित होकर रहना चाहते हो, तो आपको क्या लगता है क्या जवाब आएगा। एक 10 साल के बच्चे से पूछ लो, 5 साल के बच्चे से पूछ लो। तो सम्मान सबकी मूल चाहना है, किसकी, सेल्फ की, कॉन्शियसनेस की। तो इसकी वजह से क्या रिपरकशन होंगे, इसलिए हम बच्चों के साथ पेश आते हुए ध्यान नहीं रखते हैं, कुछ भी अनायास बोल देते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं उनके साथ। तो जब हम अब इसको ठीक कर लिया जाए, मानना क्या है, बड़ों का सम्मान करो, जानना कहता है इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है, वेरीफाई तो कर लो, क्योंकि आप भी किसी से छोटे होंगे। छोटों को मतलब उनके जो भी काम कर रहे हैं उसको ऐसा मानसिक को देना चाहिए सम्मान की दृष्टि से, तो जो बच्चों को ऐसा कर सकते हैं और उनका अपमान नहीं कर सकते, तो दोनों ही चलती है। तो भी समझना पड़ेगा सम्मान क्या है एक्चुअली, क्योंकि सम्मान वो नमस्ते है ना, आप राष्ट्रगान खड़े हो रहे, अपने जनगण मन हो रहे और खड़े हो गए, तो ये जो राष्ट्रगान खाने करने के लिए हम खड़े हुए हैं ना, ये सम्मान का एक्सप्रेशन है। मेरे अंदर क्या चल रहा है वो है सम्मान, है ना। बाहर आपने वो जो 15 अगस्त को कुछ वो कुछ खाया और कूड़ेदान में ना डालने के बाद सब जगह चारों तरफ 15 अगस्त के बाद चारों तरफ कूड़ा फैला हुआ है, तो सम्मान इससे पता लगता है। इसलिए एक्चुअली समझना पड़ेगा कि सम्मान, सम्मान का मतलब होता है राइट इवैल्यूएशन। अब हर व्यक्ति का, हर चीज का राइट इवैल्यूएशन, यही सम्मान है। जैसे हम किसी भी मानव को कैसे इवैल्यूएट करते हैं, किसी भी ह्यूमन को किसके बेसिस पे करते हैं, पोस्ट के बेसिस पर, मनी के बेसिस पर, एज के बेसिस पर, जेंडर के बेसिस पर। तो ये आप बॉडी के लेवल पे आप किसी को इवैल्यूएट कर रहे हैं। मानव एक्चुअली मूल रूप में कॉन्शियसनेस है, कॉन्शियस इकाई है। तो जब हम मानव को कॉन्शियसनेस के रूप में देखते हैं, यही उसका सबसे बड़ा सम्मान है। तो सम्मान क्या होगा, राइट इवैल्यूएशन। तो सम्मान यहां पे इसका मतलब
अब मान्यता क्या है, बड़ों का सम्मान, जानना कहता है, नोइंग कहता है कि सबका सम्मान, इसमें कोई झगड़ा नहीं है। अल्टीमेटली क्या चाहिए, हार्मनी चाहिए, इंटरपर्सनल हार्मनी। तो किसमें हार्मनी आएगी, बड़ों के सम्मान में या सभी के सम्मान में? क्लियर हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये नोइंग कौन करता है, ये नोइंग की मदद वैल्यू एजुकेशन से होती है। तो वैल्यू एजुकेशन अपने आप में बहुत वास्ट टॉपिक है जो हर चीज को नोइंग मोड में ले जाता है। और ये एनईपी का मेन पर्पस क्या है, नोइंग के थ्रू, वैल्यू एजुकेशन के थ्रू नोइंग तक आदमी को पहुंचाना, ताकि गलती ना हो। नोइंग से क्या होता है, जो गलत एज्यूमिंग होती है वो अपने आप ही शेड ऑफ हो जाती है, है ना। और फाइनली फाइनली क्या होता है, वी स्टार्ट लीडिंग ए गुड लाइफ। सो लेट मी एंड विद ए लास्ट वीडियो। Felt it your entire life, that there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. Do you know what I'm talking about? The Matrix. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room, you can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. So once we start operating from knowing, there is a whole new world, very beautiful world, with internal harmony, interpersonal harmony, and the nature also gets nurtured. Otherwise, we'll reach a point of no return. So finally, let us be grateful for that we have been blessed with a human birth, with the power of thinking, 24/7. Now, which direction it goes to, that totally depends upon my knowing. So once I know, a lot of assumings get shed off, and I start living a beautiful life. Thank you so much for being with me. Dhanyavaad aapka. Vikram ji ka dhanyavaad, jinhone ek mauka diya यहाँ बात करने का। सुमन जी ने कोऑर्डिनेट किया पूरा, तो एंड द टीम हु हैज टेकन केयर ऑफ ऑल द लॉजिस्टिकल सपोर्ट, थैंक यू सो मच वंस अगेन। थैंक यू सो मच सर, इट वाज ट्रूली थॉट प्रोवोकिंग एंड क्वाइट एन एंगेजिंग सेशन। आप में से किसी के पास भी कोई भी क्वेश्चन है तो द फोरम इज ओपन। इसके लिए तो बहुत मेहनत हुई है सर, 20 साल किसी ने तपस्या की है, आईटीएंस की एक
पूरी टीम है जो 96 से काम कर रहे हैं, 2005 तक उन्होंने काम किया पूरे 10 साल और रादर उससे भी पहले, तो कम से कम 10 साल एक पूरी एक टीम ने इस पे काम किया है। और आज की डेट में ये पूरा का पूरा जो मैंने एक एग्जर्प है, ये पूरा एक छोटा सा ट्रेलर है, ये आई हैव अंडरगोन ए प्रोग्राम फॉर 8 डेज एट IIT कानपुर। दैट टाइम आई वॉज टीचिंग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इन एन इंस्टीट्यूट इन ग्रेटर नोएडा। Then I got this opportunity to undergo this program because at this point of time it was 2009 when it was integrated into the education curriculum of engineering courses. Because it was thought that the engineers we are producing, they are unethical, because skilled manpower can do greater harm. एक अनपढ़ आदमी इतना नुकसान नहीं करेगा जितना पढ़ा लिखा डॉक्टर और इंजीनियर कर सकता है। तो जब ये इंट्रोड्यूस किया गया तो मुझे I was handpicked कि that you can do it. तो मुझे लगा कि as if it was something I was waiting for since long. So I just jumped onto this and I went stayed there for 8 days. When I came back, I was a new me. So I could see, I could explore myself. There are a lot of dust which have been accumulated for the last so many years. So when I started experimenting it, और जब मैंने बच्चों को पढ़ाना शुरू किया, मजे की बात, जब मैं इंजीनियरिंग पढ़ाता था तो अटेंडेंस रहती थी 60-70%। जब ये पढ़ाना शुरू किया तो परसेंट जो अटेंडेंस हो गई वो हो गई 90%। इसका मतलब एक और बात निकल के आ गई कि बच्चा अटेंशन देने को तैयार है अगर उसके साथ वो जो सब्जेक्ट है वो आप लाइफ के साथ जोड़ दें। तो हमें लगता है कि अटेंशन इज जस्ट फॉर 80 मिनट्स, ऐसा मानना है, ये भी मान्यता है। वहां 8 दिन कैसे बीते मुझे नहीं पता लगा। तो ये वहीं से कोर्स आया जिसको मैंने थोड़ा अभी भी कर रहा हूँ पिछले 10 साल से, और ऐसा लगता है कि अभी कुछ भी नहीं करा एक्चुअली, बहुत कुछ है जानने को, पर जितना जितना मैंने समझा और जितना अप्लाई किया उसके बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स मिले, रिलेशनशिप में, मेरी प्रोस्पेरिटी इंडेक्स में, सभी चीजों में, दोस्तों के साथ। जी सर बोलिए सर, और देने और जी पूछिए जी। जी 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 तो मैंने तो सर जो मैंने बात की है ना वो सब यूनिवर्सल लॉस की बात की है, इसीलिए वो कभी किसी और नाम से भी होगा जैसे आप पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सल नियम है। तो यहाँ पे जो हम यूनिवर्सल नियम की बात कर रहे हैं, चैतन्य संसार के यूनिवर्सल नियम है। यूनिवर्सल का मतलब विच विल नेवर चेंज, है ना। तो वो आपके अलग नाम दे सकते हैं, कोई और अलग नाम दे सकता है जैन धर्म में कोई और, तो बात तो एक ही है। तो इसमें बहुत सुंदर बात है एक्चुअली वैल्यू एजुकेशन में, वो कहता है वैल्यू एजुकेशन कहता है आप किसी भी चीज को मानो मत, जांच लो, वेरीफाई कर लो कि इस बात से वो वेरीफाई किया, अगर हम आज इस्लाम में को पढ़ रहे हैं तो हमारे जो विद्वान हो गए उन्होंने उसको वेरीफाई किया। इस्लाम में जो लोग हैं वो कहते हैं हमने वेरीफाई किया है, ये है इसी पे कह रहे हैं, तो उसको उनको भी लोग कौन वेरीफाई करेगा। तो इसलिए प्रोग्राम अभी केवल टेक्निकल कॉलेज में नहीं, AACT और UGC ने इसको हर एक डिग्री कॉलेज में लगा दिया। इवन मेडिकेबल अब पूरे इंडिया में मेडिकल कॉलेज रह गए हैं, क्योंकि जब तक ये सभी नहीं पढ़ेंगे ना तब तक हम अपनी एज्यूमिंग के हिसाब से बिहेव करते रहेंगे, तो ये टाइम लगेगा थोड़ा सा। पहुंचना सबको एक ही जगह है, मानव सुखी होना चाहता है, दूसरे को सुखी करना चाहता है। लेकिन मैंने मान लिया कि मैं जब तक दुखी नहीं करूंगा मैं सुखी नहीं हूंगा, ये मान्यता है। तो इसको थोड़ा और ठीक समझ लेते हैं सर, जो मैं समझाऊं, बुद्धिमान वो जो आपने बात बोली, आपने क्या बोला, विद्या
विद्या वही जो बुद्धिमान बनाए, वरना वो विद्या नहीं। बुद्धिमान वो जो इंटरपर्सनल हार्मनी, चार लेवल की इंटरपर्सनल हार्मनी है। सबसे पहले मैं अंदर से आराम से शांत हो जाऊं। शांत का मतलब ये नहीं कि मैं आराम से लिथार्जिक मोड में चला जाऊं, शांत का मतलब मेरा माइंड सबसे ऑप्टिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करने लगे। दूसरा फैमिली, तीसरा सोसाइटी, चौथा इंटरनेशनल रिलेशनशिप और पांचवा नेचर। इन सबके लिए जब मेरा कॉन्ट्रीब्यूशन हो जाता है, मेरे कम से कम विचार इसी के डायरेक्शन में चलने लगे, है ना, वही बुद्धिमानी है। तो सबसे पहले इसका मतलब विद्या को ठीक करना पड़ेगा, तभी वैल्यू, तभी इसको विद्या में इंट्रोड्यूस किया गया कि विद्या को समझने में कुछ गलती हो गई है। अभी जो हम बुद्धिमानी कह रहे हैं ना कि दूसरे को टोपी पहनाना हमने बुद्धिमानी समझ ली है, कि दूसरे से पैसा कैसे खींचना है अभी तो ये पढ़ाया जा रहा है, तो उसको इसका मतलब वो विद्या में प्रॉब्लम है, वो स्किल बेस्ड एजुकेशन है। अभी इसलिए वैल्यू एजुकेशन को और स्किल को इंटीग्रेट कर दिया गया कि आप जो भी पढ़ने जा रहे हैं पहुंचना कहां चाहते हैं, ताकि हमें क्या कहां, अभी तो है कैसे, कहां पहुंचना है ये तो क्लैरिटी नहीं है। तो इसलिए वैल्यू एजुकेशन में कहता है पहुंचना कहां है ये समझ लीजिए, मतलब यूनिवर्सल ह्यूमन गोल्स क्या होने चाहिए ये उसका प्राइमरी, एक सबसे पहले इसका एक रूपरेखा तैयार की जाती है, उस पर सब कॉमन प्लेटफॉर्म पे, फिर सेकेंड लेवल पे चलते हैं, बड़ा बड़ा फेज मैनर में चलता है। और जो दिल्ली गवर्नमेंट में जो हैप्पीनेस करिकुलम है ना वो भी यही। लास्ट नहीं, वो बेस है, यूनिवर्सल लॉ। हाँ जी, हाँ जी, यूनिवर्सल लॉ डिपेंड कर रहे हैं किसी किसी एनर्जी। हाँ जी, कोई भी यूनिवर्सल लॉ ले लो आप, सब कुछ एनर्जी जो पूरा जो कॉस्मोस है वो एनर्जी पे है। ठीक है, ठीक बात है, सही बात है। तो अगर हम इस एनर्जी को बेहतर करें तो क्या हमारा थॉट लेवल जाएगा? वेरी नाइस। थोड़ा सा इसका बेसिक जितना मैं समझ पाया हूँ, देखिए मेरी एक लिमिटेड नॉलेज है, ऐसा नहीं कि मुझे बहुत कुछ पता लग गया। मैंने कहा मुझे केवल 20% पता लगा है जितना। देखिए आपने कहा है कि मेरा जो बाहर की जो एनर्जी है उसको अलाइन कर दिया जाए, मैं ये कह रहा हूँ कि जो अंदर की एनर्जी है चैतन्य संसार की, उसको बाहर की एनर्जी के साथ अलाइन करना, क्योंकि बाहर तो बहुत ही सेल्फ डिसिप्लिन सिस्टम है। अगर आप यूनिवर्स को देखें, पूरी एग्जिस्टेंस को देखें, तो वो सेल्फ एनर्जाइज्ड है और सेल्फ डिसिप्लिन मोड में काम कर रहा है, आपको कुछ नहीं करना। सभी तरीके से तीनों जो ऑर्डर है वो बहुत ही कोएग्जिस्टेंस में रहते हुए ह्यूमन के लिए सहायक है, इसलिए ह्यूमन लाखों सालों से यहाँ पे है। अभी पॉइंट क्या है कि जो अंदर की जो इंटरनल एनर्जी है, थॉट एनर्जी है, उसमें प्रॉब्लम है, क्योंकि किसी चीज को आदमी समझा नहीं है पूरा। तो जब मैं समझ जाऊंगा तो उस बड़ी एनर्जी का एक लैच, उसका एक हिस्सा बन जाऊंगा। आई वुड लैच ऑन टू द बिगर एनर्जी विच इज एक्चुअली सिंस पता नहीं कब से, कितने लाखों करोड़ों सालों से। ह्यूमन तो बहुत बाद में आया है उसके, मतलब लाखों साल हो गए ह्यूमन को आए हुए, लेकिन पहली जो पूरा का पूरा यूनिवर्स है पता नहीं कब से है। तो मैं तो कह रहा हूँ खुद को समझने का मतलब अपने चैतन्य संसार की एनर्जी को बाहर के मटेरियल वर्ल्ड की एनर्जी के साथ रीअलाइन कराना, यही मुख्य काम है। और उसके लिए हमारे पास जो सॉफ्टवेयर है नेचुरल एक्सेप्टेंस का, जिसकी मैंने आज थोड़ी सी चर्चा की है, अगर हम उसको समझ जाए और उसकी जो हमारी उसके लैच ऑन कर जाए, हमारी अगर थॉट नेचुरल एक्सेप्टेंस के बेसिस पे चलने लगे तो बहुत आराम है इसको, क्योंकि मैं ट्राई कर रहा हूँ तो मैंने इसमें काफी हद तक मुझे सक्सेस मिली भी है। तो अदरवाइज जितने भी आप देख रहे थे ना लेफ्ट साइड पे, कि मेरी सारी करेक्टरिस्टिक थी, मेरी इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं किसी को यस और नो भी बोल दूं यहाँ पे आके। तो ये जो खुद का जो सेल्फ एस्टीम बढ़ी है, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा है, वो जानने से बढ़ा हुआ है। फिर उसको अप्लाई किया तो उसमें क्या हुआ, जब अप्लाई किया, जब उसके रिजल्ट देखे तो लगा वाओ, जैसे कोई खजाना, कुबेर का खजाना मिल गया हो, है ना। तो विश्वास और बढ़ता चला गया, संबंधों में और तृप्ति आनी शुरू हुई, कॉन्ट्रीब्यूशन और बढ़ गया मेरा हर तरीके से, समृद्धि का जो इंडेक्स है वो कई काफी गुना बढ़ गया। तो मुझे लगा, अब फिर उन्होंने कहा पहले तभी उसमें वैल्यू एजुकेशन का चेक कीजिएगा,
आपका कन्विक्शन लेवल जब तक नहीं बढ़ेगा, आप किस बात से ये सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाएंगे? और फिर हमने बच्चों को जिनको पढ़ाया, जैसे मैंने 2 साल ही पढ़ाया सब्जेक्ट, उसके बाद तो मैं फ्रीलांसिंग मोड में आ गया। मैंने देखा बच्चा, वो बच्चा जिसने ढंग से समझा, जिस इंडस्ट्री में गया, इंडस्ट्री वाले कहते हैं मुझे वही बच्चा चाहिए। तो इससे भी ये बहुत, तो बहुत सारे इसके इंपैक्ट एनालिसिस हुई है। तो तकरीबन मैंने कहा इसमें 20 से 25 साल लगे हैं पूरा, इसलिए आज की डेट में उसको पिछले साल से सब जगह अप्लाई कर दिया गया। इवन CBSE, दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल, बाकी जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट है, धीरे धीरे सभी अप्लाई कर रहे हैं यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू एजुकेशन। जी I'm sorry to interrupt you, we are already running short of time, तो सिर्फ एक क्वेश्चन और लेंगे। जो बुद्धिमान होगा उसके संबंध अच्छे होंगे, मैंने नहीं कहा। तो देखिए अभी क्या है ना, अभी हम इवैल्यूएट करने लगते हैं, हमारा ओवर इवैल्यूएशन अंडर इवैल्यूएशन शुरू हो जाता है कि उनके पत्नी के साथ संबंध नहीं है तो बुद्धिमान नहीं है। इसलिए पूरी पूरी पिक्चर तो तभी पता लगेगी ना जब मैं मोदी जी से बात करूंगा डायरेक्ट या कुछ। और मैं, हम तो ये कह नहीं रहे कि मोदी जी पे जाओ, मैं कह रहा हूं अपने घर को देख लेना सबसे पहले, हम अंदर की स्थिति देख लें, अपने घर की स्थिति देख लें, अपने पेरेंट्स के साथ संबंध पहले वो तो ठीक कर लें। तो इसलिए हम क्या करते हैं, हम सीधा बाहर चले जाते हैं, जम कर जाते हैं, कभी राम राज्य उसके पे चले जाते हैं, कभी महाभारत काल में चले। अरे भैया आज की डेट में देख लें हमारी क्या स्थिति है ना। तो मैं तो नहीं कहना चाहूंगा फिलहाल तो। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर, वी आर इमेंसली ग्रेटफुल फॉर योर वैल्यूएबल इनसाइट्स, थैंक यू अगेन सर। Now, I would like to invite the director of the institute, Shri Vikram Singh sir, for presidential remarks. Please welcome with a round of applause. Thank you. These were the final remarks. But before I go to the final remarks, I have 2 points to make. मैं यहाँ देखते देखते ना दो सोच मेरे मन में आए और मैं उनके साथ थोड़ी देर बैठा। पहला डॉक्टर कलाम का थॉट, लेट थिंकिंग बी योर कैपिटल एसेट। यू नो व्हाट इज कैपिटल एसेट, एनीवन? कैपिटल एसेट वो एसेट, हाँ बच्चे, यस, कैपिटल एसेट वो एसेट होता है जो आपको अर्न करवाता है। कोई भी एसेट हो सकते हैं हमारे पास, पर कैपिटल एसेट कितने, थिंकिंग शुड बी अ कैपिटल एसेट, दिस इज व्हाट कलाम सेड, इस पे सोचना आगे। दूसरा थॉट था समन सम कमेंट, मोस्ट पीपल कांट थिंक सो दे जज। व्हेन यू जज यू नॉट थिंकिंग, एंड थिंकिंग कौन सी होनी चाहिए, to make you a capital asset. So takeaway for this session for me is again reinforcing certain ideas. बस एक चीज और ऐड करना चाहूंगा जो इसमें मिला, हमारी जो थिंकिंग है ना वो आइडिया से भी चेंज होती है, इसलिए शेयरिंग ऑफ थिंग्स। ये हमने जो 1 आवर वाला रखा है, फ्राइडे को कितना भी बिजी हूं लेकिन मैं मानता हूं वीक में 1 घंटा जरूर दूंगा कि पढ़ूंगा, लर्निंग आवर हो, कितना भी बिजी हो, कितनी भी मीटिंग हो, 1 घंटा शांति से सब कुछ बंद करके बैठना, वहां पे कुछ नए आइडिया निकल जाएंगे और एक आइडिया जिंदगी बदल सकता है, जिनकी बदली उनसे पूछो। सो थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर और मुंजाल सर, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हम लोगों को इनवाइट करने के लिए। और ऐसे ही और कोई भी रिकमेंडेशन दे सकता है किसी को बुलाने के लिए, सबके लिए ओपन है। अगर आप समझते हैं कि कोई और अच्छे आइडिया शेयर कर सकता है, प्लीज टेल डायरेक्टर्स ऑफिस, हम लोग सबको बुलाएंगे, सबके लिए खुला है, सारे आइडिया खुले हैं। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच सर फॉर योर एनलाइटनिंग रिमार्क्स। आई नाउ वुड लाइक टू इनवाइट श्री मुंजाल सिंह सर टू प्लीज कम ऑन स्टेज। वी वॉन्ट टू एक्सप्रेस आर अप्रिसिएशन एंड ग्रेटिट्यूड विद
fruit basket and a memento as a token of gratitude and appreciation. Thank you, sir. Thank you so much, sir. You may now please take your seats. I would now like to express thanks to each and every individual who has participated in the program in this lecture session. We value your time, we value your thought-provoking questions and your active participation in the session. So now with this, we will conclude the session with Shanti part. Please close your eyes and fold your hands. Ek omkar aur teen baar shanti ka uchcharan karenge. Shanti, shanti, shanti. Thank you so much, sir. Thank you, Director, sir. Thank you so much, Pankaj Munjal, sir. I thank the faculty members. Thank you, everyone.